बता दो दैट वी आर सेंडिंग लिंक्स, प्लीज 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 तीनों ग्रुप से बता दो, एसोसिएट वाला हो गया, एंड जो हमारे वो दो हैं, और फिर रिदा को मैं उसके बाद सेंड करती हूँ. लिंक कहाँ पे है? पहले लिंक भेज दो, फिर करते हैं इट्स ना गोइंग हम। पब्लिकली ना, तुम प्रेजेंटेशन शेयर करो जल्दी. यार लिंक आ गई है वो, उसकी उमर किसकी लिंक? जो वेबिनार है उसकी। हाँ वो आई एम गिविंग यू, कैन यू जस्ट शेयर प्रेजेंटेशन? अरे या भाई, आई वुड रेकमेंड हमें म्यूट कर दो अभी। यार थंबनेल कहाँ है? थंबनेल पीछे बनी हुई है, लाइक जब आप क्लिक करने लगते हो, मैंने अपने फोन लैपटॉप पे ऑन किया हुआ है, थंबनेल है. तो तुम, हाँ तुम अगर जो मैसेज भेजी उसमें थंबनेल श्योर है? इसका थिंक कोई सुहा चाहिए, आई बिलीव होना है. उमर कैन यू शेयर प्रेजेंटेशन प्लीज? मैंने शेयर करना है? ओके। अच्छा, यू गाइज आर लाइव एंड 135 पीपल हैव ऑलरेडी स्टार्टेड वॉचिंग, सो ओके सो हियर इट इज. प्रेजेंटेशन सही आ रही है देखो। ओके जी बिल्कुल सही आ रही है, ठीक है. अच्छा, मैं कोई टैब चेंज कर रहा हूँ तो वो चेंज तो नहीं आ रहा ना? ओके सो वी हैव 274 पीपल हु हैव जॉइंड इन, सो आई थिंक 83 हो रहे हैं, सो वी ओके कैन सो वी स्टार्ट. हैव 274 पीपल हु हैव. फहद, लेट्स जस्ट वेट 5 मोर मिनट्स ताकि और लोग आ जाएं, उसके बाद लेट्स स्टार्ट। ओके, अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू दिस सेशन जिसको हमने द लास्ट लाइफ का नाम भी दिया हुआ है, एंड वी आर जॉइंड बाय सम रियली गुड इनसाइट्स गिवर्स, ठीक है, जो आप लोगों को काफ़ी अच्छा गाइड कर सकेंगे। वी आर जस्ट स्टार्टिंग इन अ शॉर्ट वाइल। फर्स्ट ऑफ ऑल तो
congratulations to everyone. MDCAT delay ho gaya and you guys have more time to study now. So let's just enjoy this session kyunki isme aapko bahut achhi guides mil jayengi. We are joined by toppers here. So just chill aur abhi MDCAT ki phir aap logon ne taiyari waisi ki waisi start kar deni hai dobara. Okay, we're just starting in 5 minutes. Let other kafi baki log aa jaye and then we'll start. Okay. Okay, we'll start in like 2 minutes. Just Hiba and Daud are getting their cameras ready. So let's do this. Okay, everyone, let's start. So first of all, welcome to this webinar. My name is Umar. I'm the pre-med campus associate manager at premed.pk. So the purpose of this webinar was obviously ki aap logo ko ek guide di jaye, because last 20 days ya 10 days people are really confused about MDCAT and how to approach it exactly. Theek hai, we get a lot of DMs ke kisko priority deni hai, mocks abhi karne hai nahi karne. So we have come up with a solution, that is this webinar, where you will be guided by top MDCAT scorers. Okay, so when we talk about the final dive, that is the last 20 days of MDCAT 2023, joined with me is Mariam Shabahi. She's from DAO. Mariam, can you introduce yourself? You're muted. So I'm Mariam Shahabi. I'm a first year MBBS student at Dow Medical College, Karachi. And I'm very glad that you people have joined us for this session, because these last 20 days, they're going to be very crucial for your preparation. Aapne 2 saal itni mehnat ki, and now, you know, now this is your time to shine. Your last days are so important for your preparation, and you know how to prepare effectively, how to revise effectively, how to attempt questions. So we're going to be discussing all of this in today's session. So stay tuned. Okay, so let's discuss our host for today. The main host right now is Aksa Mehfooz. You guys can check her score. Okay, 195. Obviously, maybe not 195 le sakta. I don't know how she did this, but she's from RMU merit number 1 and UHS merit number 4. So Aksa, can you introduce yourself? Assalamu alaikum everyone. I'm Aksa Mehfooz, first year MBBS student at RMU. And I hope to have an interactive session with you all, where I'll provide you some guidance on how to attempt the test effectively and how to score such marks that you will be getting admission in your dream college. Thank you. Then we have Hiba Afzal. She's also from RMU and she's very like well known in a pre-med. Well known. Assalamu alaikum everybody. I am Hiba Afzal, as stated in the slide.
एंड बेसिकली इस वेबिनार का पर्पस यही है कि आप लोगों को जो मसले आते हैं, किसको पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, कहाँ से पढ़ना है, किसको कितना टाइम देना है, क्योंकि 10 दिन एक्स्ट्रा, 10 नहीं 14 दिन एक्स्ट्रा मिल गए हैं, तो इसको किस तरह ठीक से इस्तेमाल करना है, तो इसके लिए मैं और मेरे बैचमेट्स और दूसरे प्रोविंस के टॉपर्स हम सारे जॉइंट हैं, एंड इंशाल्लाह वी विल ऑल ट्राई आवर बेस्ट टू हेल्प यू. देन वी हैव दाऊद नदीम हु इज आल्सो फ्रॉम आरएमयू. Assalamu alaikum. Yes, my name is Muhammad Dawood Nadeem and currently I'm a student at Rawalpindi Medical University and I got 189 in MDCAT and I was a repeater. In my first attempt I got 169 and in the second time I got 189, and today I will be sharing the tips and tricks that you people can use and also become a part of medical school. Thank you. Okay, so Mariam will go over the next host. Mariam. Yeah, so next we have Umar Ijaz, our very valued member of the team, and he's from RMU as well, and he had a very impressive score of 186 out of 200. Then there's myself and Talha Babar from Army Medical College. That's Ayub Medical College. Oh, sorry, Ayub Medical College. He had a score of 178 out of 200, which is also pretty impressive. So over to you, Umar. Yeah, so we have a lot of diversity because you will not UHS ka sirf guidance nahi mil rahi, Sazambu ki nahi mil rahi. You have Dao ki. Mariam was merit number 18 in Sindh, theek hai. Aksa was merit number 4 in Punjab, theek hai. So you have kafi like high people. Or IU Medical College, obviously ETA ki guidance aapko talha de dega, theek hai. So let's move to the journey of the final dive. Ab बेसिकली आपका एम डी कैट, आपने 4 महीने लगा दिए एम डी कैट की प्रिपरेशन में, आपने अकेडमीज जाते रहे, आपने अपनी टाइम को यूटिलाइज़ किया प्रॉपरली या नहीं किया वो इट्स अप टू यू. तो आपने अपनी मेहनत की है, ठीक है, आपने फैमिलीज इवेंट्स उनको मिस कराया है, आपने अपने आप को आइसोलेट कर लिया है, बट अब आती है लास्ट बारी, ठीक है. लास्ट बारी आपकी अब डिले हो गया है, बट स्टिल इट इज़ नॉट कि आपका 1 महीना पूरा डिले हुआ है, इट इज़ जस्ट के आपका पूरे सिर्फ 10 डेज डिले हुए हैं. तो दिस इज स्टिल योर लास्ट डाइव और आपने अब इसमें सबसे ज़्यादा मेहनत करनी होती है. द लास्ट द फाइनल 14 और 20 डेज यू कैन से दे डिटरमिन योर स्कोर, ठीक है, वो आपकी डेस्टिनी डिटरमिन करती हैं कि विल यू गेट इन टू द मेडिकल कॉलेज और नॉट. तो एम डी कैट जस्ट गॉट डिलेड, दैट इज़ द रीसेंट न्यूज. सबसे पहले तो कॉन्ग्रेट्स टू एवरी वन जिनकी तैयारी नहीं थी और जिनकी तैयारी अच्छी थी, देवर लाइक के एंडो एम डी कैट का सेशन बस जान छूटे. वेल आप लोग इसको एज अ पॉजिटिव भी ले सकते हो बिकॉज यू कैन स्टडी मॉक्स वगैरह एज वेल. तो लेट्स फर्स्ट ट्रीट दीज हॉलीडेज एज अ ब्लेसिंग फ्रॉम अल्लाह बिकॉज ऑब्वियसली इवन दो देर इज नथिंग रॉन्ग विद द कंट्री राइट नाउ, एज इन के कोई सलाब वगैरह नहीं है, देर इज ऑलवेज समथिंग रॉन्ग विद द कंट्री, दैट्स नॉट ट्रू. तो उसकी वजह से लास्ट ईयर जो एम डी कैट डिले हुआ था, वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि इस बार डिले हो. तो ट्रीट दिस एज अ मिरेकल कि आपके लिए डिले हो गया. तो जिन्होंने अभी तक सिलेबस नहीं किया, आई वुड रिकमेंड यू गाइस टू कंप्लीट इट एएसएपी, ठीक है, एज सून एज पॉसिबल. क्योंकि अब सिलेबस आप कंप्लीट कर भी सकते हो, जो आपका रह गए थे टॉपिक्स आपको उनको फिर. उसके बाद प्रैक्टिस, प्रैक्टिस इज इंपॉर्टेंट. सिलेबस के बाद प्रैक्टिस करना सबसे ज़्यादा जरूरी है. प्रैक्टिस मेक्स लाइक 75% ऑफ द एम डी कैट. Destiny is determined on these extra holidays, as I said before. Or secondly, aata hai ki these holidays do not mean you can slack off and not study, because MDCAT is a marathon. Jo banda piche reh jayega, they will fall behind. ठीक है, क्योंकि MDCAT में सिर्फ उसको देखा जाता है जिसकी determination जाती रहती है. ठीक है, ups and downs आते रहेंगे MDCAT में, लेकिन आपने अपना एक जो dream है उसको continue रखना है और आपने सीधा जाते रहना towards your goal. So that was the point of this. If your prep is already good, then obviously aap mocks or FLPs wagera kar sakte ho, theek hai? And prefer self-studying over academies because academies mein ab syllabus complete ho gaya. They taught you guys according to the 27th August wala. So now the syllabus is covered. If you want to give FLPs, wo aap de sakte ho. But self-studying is now the most priority, theek hai? So aapne self-study ko sabse zyada priority deni hai. So I will be calling Hiba for further explanation.
सो पेपर पैटर्न की बात की जाए तो सबको पता है 3.5 आवर्स का है, 200 एमसीक्यूज हैं आपकी सब्जेक्ट वाइज डिवीजन के अंदर. साइंसेज को सबसे ज्यादा प्रायोरिटी दी गई है, उसके बाद इंग्लिश को, उसके बाद लॉजिकल को. सबसे बड़ा पर्पस इस पेपर पैटर्न को देखना और गौर से देखना इट इज़ कि आपको ये बात पता हो कि आपने बायो को ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा टाइम देना है, केमिस्ट्री को एंड फिजिक्स को आपने कम्प्लीटली इग्नोर नहीं करना. जो बच्चा बगैर फिजिक्स पढ़ के जा रहा है कि मैं फिजिक्स के बगैर क्लियर कर लूँगा या फिर अच्छे मार्क्स आ जाएंगे, फिजिक्स इज़ 54 मार्क्स ऑफ योर एमडी कैट एंड ऑब्वियसली उसको टाइम ठीक से नहीं दोगे तो आप रह जाओगे पीछे. इंग्लिश और लॉजिकल को साथ साथ करना है, वो कैसे करना है आगे बता दिया जाएगा. एंड स्विफ्टली मूविंग ऑन, हम लोग बात करते हैं हमारे सब्जेक्ट वाइज की. ठीक है, सब्जेक्ट वाइज के अंदर आई विल बी जॉइंड बाय मरियम. आई विल गिव अ ब्रीफ ओवरव्यू बिकॉज मरियम इज एक्चुअली टीचिंग वन ऑफ आर क्लासेस, शी इज अमेजिंग एट दिस. तो मैं बस ऊपर ऊपर से जिक्र करूंगी, एक्चुअल जो ट्रिक्स हैं वो मरियम आपको बता देगी. सबसे पहले हैंड रिटन नोट्स को इस वक्त में प्रेफर कीजिए. इस वक्त पे आप सिरे से किताबें खोलेंगे, A1 से शुरू करेंगे तो काम नहीं बनेगा, ठीक है ना. आइडियली शॉर्ट लिस्टिंग आपने कैसे करनी है, आपने MCQs खोल के पढ़ने हैं एंड साथ आपने अपनी बुक लेनी है. बुक के ऊपर हाईलाइट करते जाएं कि ये चीज़ यहाँ से आई है एंड आपको पता चल जाएगा हाई यील्ड टॉपिक्स कहाँ पे होते हैं एक चैप्टर के अंदर. ये सबसे बड़ी टिप उन बच्चों के लिए है जिन्होंने अभी तक बायो को टाइम नहीं दिया, जिनको अभी तक नहीं पता बायो के MCQs आते कैसे हैं. क्योंकि आप लोगों में से काफ़ी बच्चे होंगे जिन्होंने अपनी ही लापरवाही की वजह से या किसी फैमिली रीजन की वजह से या किसी भी वजह से पढ़ाई ठीक से नहीं की होगी. तो यू नीड टू फोकस ऑन पास्ट पेपर्स. एकेडमी से कभी भी क्वेश्चंस बन के नहीं आएंगे तो एब्सोल्युटली आप लोगों को पास्ट पेपर सॉल्व करने और ये चीज़ें आइडेंटिफाई करनी है. अगर अपने हैंड रिटन नोट्स नहीं है, किसी एक सीनियर के पकड़ लो PDF से. मैं बिल्कुल आप लोगों को ये रिकमेंड नहीं करूँगी एक रखा, दूसरा रखा, तीसरा रखा, पता नहीं 1000-2000 आप लोगों ने नोट्स रखे होते हैं एंड एंड डेज में आप लोग आगे पीछे भाग रहे होते हो, राइट. तो इट इज़ बेस्ट अगर आप एक अपने पास रखो एंड उससे डेडिकेटेडली स्टडी करो. अगर आप बुक पढ़ने के शौकीन नहीं हो, उसूलन अब टाइम है तो आप लोगों को चाहिए अपने नोट्स बनाओ. लेकिन अगर आप बहुत लहरा लहरा के आराम आराम से बनाते हो तो ये काम प्लीज़ ना करो एंड सुकून से किसी सीनियर के नोट्स पकड़ो एंड ट्राई टू यूज़ दोज. उसके अलावा आप लोग क्या करते हैं कि बायो के अंदर ऑब्वियसली डेप्थ होती है. हम लोग एक चीज़ पढ़ते हैं लाइक सपोर्ट इन मूवमेंट के अंदर आप मसल कंट्रैक्शन पढ़ो, उसका इतना बड़ा थदे का वो क्या कहते हैं आगे डिटेल होती है. क्या वो डिटेल आपसे पूछी जाएगी? एब्सोल्युटली नॉट. ठीक है, जो बात बुक के अंदर है, जो बात जहाँ तक लिखी है ना, उससे अगली लाइन का पूछा ही नहीं जाना आपसे. आपसे कोई ये पूछ रहा है ट्रोपोनेंसी का ये क्या होता है, वो क्या होता है, नहीं. ट्रोपोनेंसी होता क्या है, बाइंड क्या करता है, करवाता क्या है, जहां तक बुक में बात लिखी है ट्राई टू स्टिक टू दैट. आपके अपने प्रोविंस के अंदर जो बात लिखी है स्टिक टू दैट. जहां पे कॉन्फ्लिक्ट है फोकस ऑन योर ओन बुक, राइट. एंड वंस अगेन अगर बातें रट्टी नहीं जाती तो MCQ प्रैक्टिस करो, बिकॉज MCQ प्रैक्टिस करने के बाद अगर बुक को देखोगे तो पता चल जाएगा कि MCQ यहाँ से आया है और ऐसे आया है. एंड बुक पढ़ते हुए आप लोग वो होश दिमाग से बुक पढ़ोगे, ठीक हो गया ना. बाकी मरियम विल गाइड के बायो को ठीक से किस तरह करना है, ठीक है. All right, so Hiba actually gave some very, very useful advice, especially about note making और ये सब. तो अब 20 days के अंदर अंदर you cannot expect कि आप पूरे पूरे chapters आप शुरू से समझेंगे और उसको करेंगे, right? The idea is, the goal is कि you have to clear the MD CAT, सही है? And for that you need to know कि MD CAT में questions किस तरह से आते हैं. उसके लिए there's only one strategy and that is to do as many past paper questions as possible. And I agree with Hiba कि आपके academy test से paper बन के नहीं आएगा. Okay, those tests can help you sort of reinforce the content that you've done, but the questions will not be the same, right? And इस वक्त the most effective strategy that I would suggest is कि pick up yearly papers. ठीक है, I specifically did synth because मेरा MD CAT synth का था. तो आप synth के past papers अगर उठाएं तो start with the most recent one. Pick 2022 का paper. And do the entire paper, do biology, physics, chemistry, whatever, and see what you are lacking. ठीक है, specifically biology में the way the paper is designed is such के वो बहुत ज़्यादा फालतू facts और information होती है. Sometimes they will give you conceptual questions, but more often you will have factual recall type के Mendel का birthday. इस तरह के जो facts हैं, there is no other way to डू दैम अदर देन टू डू पास्ट पेपर्स. मतलब आप किताब अगर लेके भी बैठते हैं ना, आप सारे फैक्ट्स आपको याद नहीं रहने वाले. यू जस्ट गोइंग टू रिमेंबर दोज फैक्ट्स जो बार बार क्वेश्चन में रिपीट होते हैं, जो बार बार क्वेश्चन में आते हैं. द मोर यू डू क्वेश्चन द मोर लाइकली यू आर टू रिमेंबर दोज फैक्ट्स एंड ऑल ऑफ दैट इन्फॉर्मेशन. तो द ओनली एडवाइस दैट आई वुड हैव इज़ कि डू एज मेनी पास्ट पेपर्स एज पॉसिबल
एंड लर्न फ्रॉम दोज पेपर्स. मतलब आप पेपर आपने करके आप बेस्ट बैठ गए, दैट्स नॉट द गोल. इवेल्युएट योर स्कोर, सी वॉट मिस्टेक्स यूर मेकिंग, आपकी वीकनेसेस कहाँ पे. इफ़ यू फील के फॉर इंस्टेंस आप एक पेपर कर रहे हैं, यू फील के बायो एनर्जेटिक्स मेरा बहुत ही गंदा है, ठीक है, आई कैन नॉट, मुझसे इसमें बेसिक क्वेश्चन भी नहीं हो रहे, तो फिर आप बायो एनर्जेटिक्स को एज अ टॉपिक यू गिव इट सम टाइम एंड अटेंशन एंड देन यू नो डू द टॉपिकल क्वेश्चन फॉर दोज इज वेल. तो इस तरह से यू कैन सॉर्ट ऑफ मैक्सिमाइज योर लर्निंग डूइंग पास्ट पेपर्स. अगेन ये और सब्जेक्ट्स के लिए भी है एप्लीकेबल, बट फॉर बायोलॉजी आई डोंट थिंक देयर इज एनी अदर इफेक्टिव स्ट्रेटजी अदर देन पास्ट पेपर्स. ओके थैंक यू मरियम. नेक्स्ट वी हैव केमिस्ट्री. मी पर्सनली आई टीच केमिस्ट्री और हिबा भी है, बट फर्स्ट लेट्स हियर हिबास टेक ऑन दिस. ओके सो केमिस्ट्री के अंदर ऑर्गेनिक के हवाले से, ऑर्गेनिक के अंदर जो रिएक्शंस होते हैं पर्टिकुलरली हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर में, हाइड्रोकार्बन वाले चैप्टर के अंदर अगर आप उसको ठीक से कर लेना, आगे अल्कोहल, अल्काइल हैलाइड, एल्डिहाइड, कीटोन्स, इन सब की प्रिपरेशन वाला पार्ट फॉर द मोस्ट पार्ट कवर हो जाता है. क्योंकि आप एल्केन्स के साथ, एल्कीन्स, अल्काइन्स के साथ ऑफन डील कर रहे होते हो, तो कोशिश करें ना एक स्पाइडर वेब बनाए, दरमियान में आप एक एल्केन लिखें और उससे लाइंस निकाल के बोलते जाए इससे ये रिएक्शन होता है, ये रिएक्शन होता है, ये रिएक्शन होता है. पीटीबी खोलना, फेडरल खोलना, सिंध, जो मर्जी किताब आप खोलते हैं ना, एंड में बंदा उसका टेक्स्ट पढ़ रहा होता है और वो घबरा रहा होता है, ठीक है ना. एंड वाले डेज के लिए यू एब्सोल्युटली नीड टू नो कि ये रिएक्शन क्या हो रहा है, एंड वो स्पाइडर वेब के साथ आप लोगों ने छोटे से नोट्स बना के लिखने, उसकी दो चार प्रॉपर्टीज आपने लिखनी है जो आपने पास्ट पेपर्स में देखी हो. अब एक कॉमन थीम आप नोटिस करेंगे कि हम पास्ट पेपर, पास्ट पेपर, पास्ट पेपर बोल रहे हैं. मकसद ये है कि आपको एग्जामिनर की साइकी का कैसे पता चलेगा अगर आपने किसी एग्जामिनर से खुद को वाकिफ नहीं किया, अगर आपने कभी किसी का पास पेपर सॉल्व नहीं किया, हाउ विल यू नो कि एग्जामिनर क्वेश्चंस कहाँ से उठा के देगा. आप पिछले दो साल के, तीन साल के पास पेपर्स उठा के देख लें, आप देखेंगे कि चाहे ईटा की और क्या कहते हैं दूसरे सूबों की कंपेरिजन किया जाए, कुछ कॉमन टॉपिक्स होते हैं जिसमें से लाजिम उठा के पेपर ने आना होता है. ये सेट क्वेश्चंस होते हैं, ये आपको आगे आके एमबीबीएस जहां मर्जी आपने जाना है आपके कुछ सेट क्वेश्चंस होते हैं, तो उससे खुद को फेमिलियराइज करने, ठीक है. उस स्पाइडर वेब के अंदर आपने जो रिएक्शंस बहुत कॉमनली नहीं आ रही, फिर आप उसको इन डेप्थ देख सकते हो, ठीक है ना. और जिस हवाले से मैं टेबल्स की बात करूँ, टेबल्स आप लोगों को पता है कि बॉन्ड लेंथ की आई वी होती हैं, बॉन्ड एनर्जी की आई वी होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की, पता नहीं क्या क्या टेबल्स आई वी होती हैं, एंड आप लोग एंड में बैठ के घबरा रहे होते हो कि क्या करें, ये रिडक्शन पोटेंशियल किसकी करें. वंस अगेन द ट्रिक इज पास पेपर. जो चीज़ पहले आई है उसका चांस है कि वो एग्जामिनर आपसे दोबारा पूछ ले, तो उसी को गौर दें, या कोई ऐसी चीज़ जो आपके टेक्स्ट में बार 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 उस पर फोकस किया जा रहा है. जिस तरह रिडक्शन पोटेंशियल के हवाले से आपके पास जिंक और कॉपर होते हैं, जिंक और कॉपर का टेक्स्ट वो एग्जाम्पल आपके पास गैल्वेनिक सेल सब चीज़ों के अंदर आता है, तो उसकी रिडक्शन पोटेंशियल आपको लाजिम आनी चाहिए. इन द केस एग्जामिनर कहता है अच्छा ये बात थी, इसने क्या इतना टाइम लिया कि अगले पेज पर लिखी हुई चीज़ पढ़ी हो, तो ये एब्सोल्युटली किया जाए, ठीक है ना. आप लोगों ने अगर अभी तक केमिस्ट्री ठीक से नहीं की, वही बात है कि फॉर वट एवर रीज़न आप अपनी किसी भी सिरे से एमटीकैट की आप तैयारी नहीं कर पाए, तो प्लीज़ अपने आप के साथ रियलिस्टिक हों. आप लोगों के लिए पॉसिबल इतने आराम से नहीं होगा कि आप 25 दिन के अंदर सारा का सारा सिलेबस कर लें, क्योंकि ऑब्वियसली आपको कम अज़ कम एक हफ़्ता रिविजन के लिए निकालना पड़ेगा. तो प्लीज़ एक साल की केमिस्ट्री ठीक से करें, सिरे से करें, बिल्कुल ठीक से करें. दूसरे साल के लिए फोकस मोर ऑन द पास्ट पेपर्स वाली स्ट्रैटेजी, दैट वे आपकी एक साल वाली ठीक हो जाएगी और जो मैक्सिमम आपने अपनी प्रोबेबिलिटी मैक्सिमाइज करनी होती है वो पास्ट पेपर्स के थ्रू हो जाएगी, एंड दैट इज द वे आप अपनी केमिस्ट्री को भी क्लियर कर पाएंगे. अनोमलीज के हवाले से कि सबको पता है ये चीज़ नॉर्मल जा रही है, जहाँ पे उस ट्रेंड के अंदर चेंज आ जाता है एग्जामिनर पकड़ते क्या इसको वो याद है कि किसके और किसके दरमियान होता है और क्यों होता है, तो प्लीज़ मेक श्योर आप उसको गौर से देखें एंड एमसीक्यूज देखें कि कौन सी अनोमलीज हैं. क्योंकि वंस अगेन आपके पास टेबल्स के अंदर बहुत ज़्यादा अनोमलीज होती हैं, तो जो पूछी जाती हैं प्लीज़ उसको टाइम दे, डू नॉट वेस्ट योर टाइम, ये बहुत प्रेशियस डेज है. आगे उमर आपको फर्दर गाइड कर देगा ये क्या चीज़ मैंने कोई मिस की हो या फिर कोई. तो हिबा हैज काफ़ी अच्छा उसने इंसाइट दिया. आई वुड जस्ट लाइक टू ऐड के इफ यू आर जस्ट, अगर आप ईयर के वाइज, ईयर के बजाय ये भी कर सकते हो कि यू पिक हाई यील्ड टॉपिक्स फर्स्ट, चाहे बेशक फर्स्ट ईयर के हों, सेकेंड ईयर के हों, आप सबसे पहले उनको भी कर सकते हो इफ यू आर जस्ट स्टार्टिंग आउट राइट नाउ. सेकेंडली केमिस्ट्री लाइक फिजिक्स, उसमें भी न्यूमेरिकल्स वगैरह आते हैं, और केमिस्ट्री में एमसीक्यूज प्रैक्टिस इज़ रियली इंपॉर्टेंट, ठीक है. स्पेशली एसपीडीए और एफ जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं, और जो हमारे पास स्टोइकियोमेट्री और आपके पास
केमिकल इक्विलिब्रियम आते हैं उनमें तो आपने एमसीक्यूज प्रैक्टिस से ही आपका पूरा कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो सकता है, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर की केमिस्ट्री की अगर हम बात करें उसमें कॉन्सेप्ट्स बहुत मैटर करते हैं, सेकेंड ईयर पे जाएं तो वो काफ़ी थोड़ा रट्टा बेस्ड है। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का जैसे हिबा ने बताया फ्लो चार्ट्स बनाए, अब तो हर जगह पीडीएफ्स पड़ी होती हैं, इतने अच्छे नोट्स पड़े होते हैं, यू गाइज कैन बेनिफिट फ्रॉम देम एज वेल, ठीक है। तो बाकी तो आई थिंक अक्सा शी ऑल्सो उसके भी वो भी फ्लो चार्ट्स वगैरह बनाती है पर सब्जेक्ट, यू कैन चेक हर एज वेल। बाकी तो यही आता है, कुछ चीज़ें होती हैं जो कि पेपर में नहीं पूछी जाती, लाइक वैल्यूज़ वो बहुत रेयरली पूछते हैं, आपसे ही नहीं पूछेगा कि जी नाइट्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या कितनी है वैल्यू, तो डोंट पे अटेंशन टू दिस। द मोस्ट दे विल आस्क के नाइट्रो, वो आपको चार एलिमेंट्स दे देंगे, उनमें बताएंगे किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज़्यादा है, थोड़ा कन्फ्यूज़ करने के लिए वो एनोमलीज वगैरह दे सकते हैं। सो दैट वॉज केमिस्ट्री, बाकी हिबा ने बता दिया था। लेट्स मूव टू फिजिक्स विच इज़ द मोस्ट डिफिकल्ट सब्जेक्ट। तो हिबा, अच्छा जी, फिजिक्स के अंदर आप लोगों को दो चार बातें अपने जहन में रखनी पड़ेंगी कि देर आर टू टाइप्स ऑफ स्टूडेंट्स व्हेन इट कम्स टू फिजिक्स। एक ऐसा बच्चा जो पढ़ के कॉन्सेप्ट ले लेता है और एक ऐसा बच्चा जो पढ़ के नहीं ले पाता कॉन्सेप्ट। एंड दोनों केसेस के अंदर आप अपने एमडी कार्ड को क्लियर कर सकते हैं, लेकिन दोनों स्टूडेंट्स के लिए स्ट्रैटेजी ऑब्वियसली थोड़ी सी डिफरेंट होगी ना, साइकी के हिसाब से बंदा स्ट्रैटेजी थोड़ी सी बदल देता है। तो एक कॉमन बात यह है कि घूम फिर के आपको सबसे ज्यादा एमसीक्यूज पे फोकस करना है, ठीक है ना। एमसीक्यू से आपको पता चल जाएगा कि वो थ्योरी के अंदर कौन सी चीज़ें पूछता है, वो न्यूमेरिकल्स कहाँ से आते हैं, न्यूमेरिकल्स कहाँ से आए तो फिर वो कौन सा फॉर्मूला यूज़ करते हैं, क्या आइडियल सिचुएशन है जिसमें फ्रिक्शन एयर रेजिस्टेंस वाला काम नहीं है, क्या वो एयर रेजिस्टेंस देता है। ऑल ऑफ दिस स्टफ बिकम्स क्लियर विद न्यूमेरिकल्स, सॉरी पास पेपर्स, ठीक है। थ्योरी के हवाले से एक चीज़ आई वुड लाइक टू ऐड कि जो लॉज होते हैं, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मास, ऑफ एनर्जी, ऑफ चार्ज, ऑफ वट एवर, ये कंजर्वेशन देख लें कि इसकी प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस कहाँ पे होती हैं, बिकॉज ये बार बार पूछी जाती है, पूछते हैं लॉ ऑफ कंजर्वेशन की एप्लीकेशन है ये, क्या ये एनर्जी की है, क्या ये चार्ज की है, क्या ये मास की है। तो आपको पता होना चाहिए कि ये मोमेंटम की है, चार्ज की है, किसकी है, तो क्यों है, ठीक है ना। तो बी श्योर आप लोगों ने ये चीज़ें की भी हों। बाकी एक चीज़ जो मैं आप लोगों से कम्प्लीटली ऑनेस्ट होकर कहना चाहूँगी, हमारे सीनियर्स हमें कहते थे, हम उनकी नहीं मानते थे, एंड मेरे ख्याल से मैं बोलूंगी तो आप लोग मेरी नहीं मानेंगे, लेकिन फिर भी बोलना लाजम बनता है कि आपकी फिजिक्स एमडी कार्ड की वाहियात लेवल की नहीं आती, जो आपको किप्स और स्टेप वाले, खास तौर स्टेप वाले, क्योंकि मैं खुद स्टेप की स्टूडेंट रही हुई हूँ, वो जिस तरह की फिजिक्स देते हैं उस तरह की फिजिक्स कभी भी एमडी कार्ड में उठ के नहीं आएगी। इस वजह से प्लीज अकेडमी से हटो फिजिक्स के हवाले से स्पेशली, एंड लुक एट पास्ट पेपर्स। आप लोग गौर से देखेंगे ना, जिस बच्चे ने अभी तक इस खौफ के मारे फिजिक्स को नहीं छेड़ा, वो न्यूमेरिकल्स जेन्युइनली इतने आसान हलवा किस्म के होते हैं जिसके अंदर ज्यादा से ज्यादा वर्क इन एनर्जी या एक कॉम्प्लेक्स इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का आ जाता है, जिसके अंदर आपको चार्ज का या फिर एप्सिलॉन का या इस तरह दो चार कॉन्स्टेंट्स की वैल्यूज आनी चाहिए, वो तो उसूलन आनी चाहिए, वो वैसे भी आपसे पूछ सकता है, लेकिन वाहियात न्यूमेरिकल्स आपसे पूछे नहीं चाहते। यू गाइज आर नॉट इंजीनियरिंग के स्टूडेंट्स, उनको पता है आगे जाके मैथ्स की एप्लीकेशन कम हो जाती है ऑटोमेटिकली एमबीबीएस में, तो आप लोगों से मुश्किल न्यूमेरिकल्स नहीं पूछे जाते। तो प्लीज इस खौफ से ये मुश्किल न्यूमेरिकल्स ना करें कि मुझसे हो नहीं रहे, मुझे आ नहीं रहे। इफ अ न्यूमेरिकल इज टेकिंग मोर देन 10 मिनट्स फॉर यू गाइस, देन ट्रस्ट मी इट इज नॉट वर्थ इट, एंड इट इज बेटर अगर आप थ्योरी वाले पार्ट पे फोकस करें, बिकॉज आपके मैक्सिमम एमसीक्यूज अनफॉर्चुनेटली थ्योरी से आते हैं, इवन दो फिजिक्स न्यूमेरिकल की ही उसूलन पढ़ाई जाती है, हमें एंड में घूम के थ्योरी आ जाती है। तो उस हवाले से आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू गाइस कि लॉस पे खासकर फोकस करें, एंड उन दो चार न्यूमेरिकल्स के लिए या अगर 5-7 उन डिपेंडिंग ऑन योर बोर्ड, कुछ बोर्ड ज़्यादा देते हैं, कुछ कम देते हैं, आप लोग प्लीज़ एक फार्मूला शीट बनाएं। अब फार्मूला शीट क्या होती है, किस तरह बनाते हैं, आप लोग न्यूमेरिकल्स बैठ के सॉल्व करते हैं पास्ट पेपर्स के अंदर, तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि हमने वो फार्मूला इस्तेमाल किया, और अगर किया तो हमने उस फार्मूला को क्यों इस्तेमाल किया। ऑब्वियसली कोई ट्रिक वर्ड होगा, कोई कुछ होगा, कहीं पे पोटेंशियल का वर्ड लिखा होगा, कहीं पे मूवमेंट का वर्ड लिखा होगा, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा अच्छा एनर्जी तो है लेकिन काइनेटिक एनर्जी तो है लेकिन पोटेंशियल है, तो नोट दैट वर्ड डाउन नेक्स्ट टू द फॉर्मूला, ताकि जब आप एंड में उसको पढ़ें आप कहें अच्छा अगर ये लफ्ज आए तो मैं ये लगाऊंगा, ये लफ्ज आए तो मैं ये लगाऊंगा। इसेंशली आपको अपने कॉन्सेप्ट का रट्टा मारना है, देर इज नो ईजी वे टू गो अराउंड दिस, कॉन्सेप्ट का रट्टा मारना होता है फिजिक्स के अंदर, एंड इस तरह करना होता है। बाकी जहां तक कुछ जुगाड़ मारना के मैथ्स हो नहीं रही, वो आगे हम लोग आप लोगों को एक्सप्लेन कर देंगे, लेकिन फिजिक्स के अंदर वंस अगेन एमसीक्यूज एंड पास पेपर्स विल बी योर बेस्ट फ्रेंड, उनके पीछे पड़ जाएं, एंड ये वाहियात एकेडमी वाले प्लीज छोड़ दें, प्रीमेड वालों पे लिटरली अच्छे भले एमसीक्यूज होते हैं उस पे फोकस करें।
अक्सा विल ऐड अ फ्यू मोर पॉइंट्स रिलेटेड टू फिजिक्स. सो जैसे हिबा ने अभी कहा कि फिजिक्स इज ऑल अबाउट प्रैक्टिस, राइट? तो इंस्टेड ऑफ क्रैमिंग योर बुक्स, के आप बुक रख के बैठ के और आप गो थ्रू कर रहे हो एक पंजाब की बुक से, फेडरल बुक से, केपीके की, सब आपने रखे, इसकी जगह आप जस्ट बाय अ प्रैक्टिस बुक और विजिट प्री मेड पीके एंड जस्ट प्रैक्टिस द एमसीक्यूज. आई वुड ओनली रिकमेंड दैट कि आप प्रैक्टिस करें जितनी, क्योंकि वो जो बेसिकली आप फार्मूलाज अपने बुक में पढ़ रहे हैं वही अप्लाई हो रहे हैं एमसीक्यूज में, वही आपके एमडी कैट में आपसे पूछे जा रहे हैं. और ऑनेस्टली एमसीक्यू जो न्यूमेरिकल वाला पोर्शन होता है दैट इज़ वे इजियर देन द थ्योरी वन. तो आप क्या करते हैं कि पूरा अपना टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं न्यूमेरिकल सॉल्व करने में और इतनी की प्रैक्टिस करने में, और वहाँ ज़्यादातर थ्योरी वाले क्वेश्चंस पूछे जा रहे होते हैं. इसलिए आपने सबसे ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है इसकी, फैक्ट्स याद रखने. फॉर एग्जाम्पल न्यूमेरिकल वैल्यूज होती हैं रेड बाइट कॉन्स्टेंट की या फिर कॉम्पटन वेवलेंथ की, ये जो सारी रेटे वाली चीज़ें होती हैं, तो इनको आपको पक्का याद करना है. अब इसको याद करने का क्या एक मैं आपको टिप बताती हूँ कि जस्ट टेक अ पेपर, उसमें आप सारी वैल्यूज़ लिख लें एंड एसआई यूनिट्स, दे आर मोर मोस्ट इंपॉर्टेंट. जो जो वैल्यूज़ आपके फॉर एग्जांपल पोटेंशियल है, आपके वेवलेंथ है, जो भी है, इनके डिफरेंट एसआई यूनिट्स और उनको कितनी फॉर्म में एक्सप्रेस किया जा सकता है, ये बहुत ज़्यादा एमसीक्यूज़ में पूछे जाते हैं. डिफरेंट फॉर्म्स में आपको बता देंगे कि विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट अ यूनिट ऑफ पोटेंशियल, और उसके या विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ यूनिट ऑफ पोटेंशियल, ये इनकी डिफरेंट ट्रिक्स होती हैं एक ही चीज़ के यूनिट को पूछने के लिए. तो ये आपके इसके ऊपर आपकी ग्रिप होनी चाहिए. तो आपने एक पेपर पर इन सब को याद रखना है. इसके अलावा कॉन्स्टेंट की वैल्यू याद होनी चाहिए. एंड थर्ड पॉइंट इज कैलकुलेटर आपने यूज़ नहीं करना फिजिक्स के पेपर में. तो इसकी प्रैक्टिस आपको कैसे होगी कि जब आप न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे विदाउट अ कैलकुलेटर, आप थोड़े थोड़े इसके टिप्स होते हैं. फॉर एग्जांपल जो डेसिमल पॉइंट्स आपके आ रहे हैं क्वेश्चन सॉल्व करने में, उनको आप फ्रैक्शंस में चेंज करें. जब आप फ्रैक्शंस में चेंज करेंगे तो आप टेबल्स में से कट कर सकते हैं. फॉर एग्जांपल कोई 2 की टेबल पर कट हो रहा है, कोई 10 की टेबल पर कट हो रहा है, इस तरह आपका आंसर जो है सिंप्लीफाई हो जाता है. इसके अलावा एक और एक टिप है कि आप अपने आंसर को राउंड ऑफ करें. फॉर एग्जांपल अगर आपका 1.3 या 1.5 में आ रहे हैं तो आप उसे 1 या 2 करके लिखें. आप उससे कॉम्प्लेक्स वैल्यूज में ना जाएं और जो आपका क्लोजेस्ट आंसर है जस्ट गो फॉर दैट वन. आपने ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना. इसके अलावा जो है हिबा ने ज़्यादातर सारे पॉइंट्स कवर कर दिए हैं. प्रैक्टिस आपने ज़रूर करनी है. और जो हाई यील्ड चैप्टर्स होते हैं फॉर एग्जांपल फोर्स एंड मोशन है, सर्कुलर मोशन है, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स से बहुत क्वेश्चंस आ रहे होते हैं, रेजिस्टेंस के, करंट के, उन पे आपने ज़रूर फोकस करना है और मेनली एमसीक्यूज उन्हीं में से आएंगे. इसके अलावा मॉडर्न फिजिक्स से आ सकते हैं. तो यही सिर्फ पॉइंट्स है फिजिक्स को टैकल करने के लिए. एंड वन लास्ट थिंग दैट आई वुड रिकमेंड कि जो मैं भी करती थी, जो हमारे लास्ट 30 डेज होते थे ना एमडी कैट से पहले, उससे पहले मैं एक रात मैंने एक फार्मूला शीट एक इंस्टाग्राम पे सेव की हुई थी एंड आई जस्ट वेंट थ्रू दैट एवरी नाइट. तो इससे मेरे फार्मूला रिफ्रेश होते रहते थे और जैसे ही मैंने एमसीक्यू सॉल्व करने थे एमडी कैट में तो मैं एक स्टेटमेंट पढ़ती थी एमसीक्यू की एंड आई जस्ट रोट डाउन ऑल द फार्मूला रिलेटेड टू दैट क्वेश्चन और फिर उसको सॉल्व कर लिया. तो इट वॉज रियली हेल्प यू अलॉट. आप अपने रात को सोने से पहले एमसीक्यू ये फार्मूला ज़रूर रिवाइज करें. थैंक यू. थैंक यू अक्सा फॉर अ गुड इनसाइट. नो वंडर उसके 195 आए गाइस. अच्छा नेक्स्ट हमारे पास इंग्लिश और लॉजिकल रीजनिंग है. दाऊद वुड लाइक टू आंसर दिस. सो कमिंग टुवर्ड्स इंग्लिश एंड लॉजिकल रीजनिंग, फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी, ये आपका मेजर पोर्शन कवर कर देती है एमडी कैट का. ठीक है, मतलब 90% जो होता है एमडी कैट का वो आपका फिजिक्स केमिस्ट्री और बायो पे होता है. और कमिंग और इंग्लिश और लॉजिकल रीजनिंग है क्योंकि ये 10-12% होता है पूरे पेपर में, तो लोग इसको कम्प्लीटली निगलेक्ट कर देते हैं, मतलब बिल्कुल ही नहीं पढ़ते. जब पढ़ते भी हो तो 2-3 दिन टोटल पूरी प्रेपरेशन में. तो मैं ये कहूँगा जो मेरी स्ट्रेटजी थी वो ये थी कि इंग्लिश और लॉजिकल रीजनिंग को साइड बाय साइड में, अगर इंग्लिश फिजिक्स और बायोलॉजी को पूरे दिन में अगर 7 hours दे रहा हूँ तो 30 minutes इंग्लिश को और 20 या 25 minutes लॉजिकल रीजनिंग को मैं दे देता था. उसको भी किस तरह करता था, उसकी मैं स्पेसिफिक मतलब बुक से रीडिंग या कुछ इस तरह नहीं करता था. मैं पास पेपर का क्वेश्चन सिर्फ अटैम्प्ट करता था. लाइक अगर इंग्लिश और लॉजिकल रीजनिंग है, प्री मेड पर जाता था मैं, प्री मेड पर जाके इंग्लिश के पास पेपर के क्वेश्चन निकाल लिए. अब मैं वो 10 या 15 एमसीक्यूज जब करता था तो उसमें से जो मेरा एमसीक्यू रॉन्ग होता था या जो ठीक भी हो, तो वो उस क्वेश्चन का जो मैंने आंसर लिखा होता था अगर तो ठीक है तो मुझे पता था क्या रूल है. अगर वो गलत हो गया तो प्री मेड उसे एक्सप्लेनेशन देता था, इधर ये रूल लगता है और आपने इधर ये गलती की. तो वो जो एक रूल होता था ना इंग्लिश का वो मुझे याद हो जाता था. तो नेक्स्ट उस तरह का जब कोई इंग्लिश का क्वेश्चन आता था तो वो रूल मैंने एक सीख लिया होता था, वो मैं इंप्लीमेंट कर लेता था. इस तरह जब आप रोज 10-15 एमसीक्यूज इंग्लिश के प्रैक्टिस करते हैं, कोई बुक से रीडिंग नहीं करे, कुछ नहीं करे, सिर्फ वही पास पेपर के एमसीक्यूज आप प्रैक्टिस कर रहे हैं जो आ चुके हैं पिछले सालों में, 5 सालों में, 4 सालों में, आप उन्हीं को गो थ्रू कर रहे हैं और आप रोज एक फॉर्मूला सीख रहे हैं. ठीक है, तो उस और जब आपका पेपर में आना होता है उसी तरह का क्वेश्चन आता है तो आपको वो फॉर्मूला सारे हो जाता है, इंग्लिश आपकी सारी हो जाती है तैयार. इस तरह लॉजिकल रीजनिंग पे आए तो लॉजिकल रीजनिंग की आपको बेसिकली तैयारी की जरूरत नहीं होती.
ठीक है, मतलब 6 MCQs हैं 18 इंग्लिश के और 6 इसके, लेकिन आप छोड़ नहीं सकते दोनों को, जैसे मैंने पहले बात की 24 MCQs हैं, अगर आप इनको बिल्कुल निगलेक्ट कर देंगे तो आपके आ जाएंगे 18 तो सबके आ जाएंगे, ईजी होते हैं दोनों, लेकिन आप वही थोड़ी सी तैयारी करके रोज 10-15 मिनट्स दे देंगे, ठीक है, सिर्फ पास पेपर के MCQs कर रहे हैं, तो आपके यही मार्क्स 22-23 हो जाते हैं। और जब आपके 176 आए और 176 और 180 में बहुत डिफरेंस होता है, ठीक है, तो यही 5 MCQs आपको लॉजिकल रीजनिंग और इंग्लिश से जो आपने प्रैक्टिस करके आपने गेन किए होते हैं, यही आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में एडमिशन करा देते हैं आपका। तो लॉजिकल रीजनिंग किस तरह करनी है, वही रात को सोने से पहले मैं तो ये करता था कि सोने लगाऊं तो यूट्यूब या टिकटॉक देखने से बेहतर है कि आप प्रीमेड लॉग इन करें और सिर्फ 10 MCQs लॉजिकल रीजनिंग के कर लें, ठीक है। और आपको लॉजिकल रीजनिंग एक ऐसा सब्जेक्ट है आपको करते हुए भी ना मज़ा आता है, ठीक है, कोई माइंड गेम है, जिस तरह आप कोई गेम खेल रहे हैं, पजल सॉल्व कर रहे हैं, एक डिफरेंट अल्फाबेटिक कैटेगरीज होती हैं, न्यूमेरिक्स होते हैं और डिफरेंट शेप्स बनी होती हैं, तो आप उनको सॉल्व करते हो और बेसिकली उसी तरह की पेपर में आनी होती है। जब आपने रोज़ रात को 10 मतलब टोटल 5-10 मिनट्स लगते थे मेरे, 10 आपने प्रैक्टिस किए होते हैं, वही आप उसी तरह जाके पेपर में इंप्लीमेंट कर देते हो और आपके जो 1-2 मार्क्स कटने होते हैं वो नहीं कटते और आपको 2 नंबर गेन कर लेते हो और आपके मार्क्स काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। ओके, थैंक यू दाऊद फॉर लॉजिकल रीजनिंग और इंग्लिश पे बताने के लिए। आई यूज्ड टू डू दैट एज वेल, रात को मैं करता था। कमिंग अप टू द हाई यील्ड टॉपिक्स, तो वी हैव हाई यील्ड टॉपिक्स काफ़ी जो हमने MDCAT सिलेबस से निकलवाए हैं, बट हाई यील्ड डज नॉट मीन कि आप बाकी चैप्टर्स को स्किप कर दें, इट मीन्स कि आपने बाकी चैप्टर्स को पढ़ना है लेकिन सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी आपने इन चैप्टर्स को देनी है क्योंकि सबसे ज़्यादा MCQs इधर से आएंगे। अगर आप फॉर एग्जांपल 190 प्लस स्कोर कर रहे हो तो ऑब्वियसली आपने बाकी चैप्टर्स भी पढ़ने हैं, बट एज समवन हु इज जस्ट लाइक अभी वो तैयारी करना स्टार्ट करेगा, फर्स्ट गो थ्रू द हाई यील्ड टॉपिक्स, और इसकी PDF विल बी शेयर्ड इन द ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप्स या जो जहाँ भी देयर इज ऑनलाइन एज वेल, प्रीमेड के पेज पे भी हैं, तो वहाँ से आप एक्सेस कर सकते हो, बिकॉज दीज आर जस्ट हाई यील्ड, मॉडरेटली हील्ड, और साथ में हमारे पास क्या कहते हैं वो भी आ जाते हैं लो यील्ड वाले। तो इफ़ यू वॉन्ट टू टेक अ स्क्रीन शॉट राइट नाउ यू कैन टेक इट and then we'll go to the next section. Okay, so Aksa will be explaining this part. Okay, so our syllabus is not done, what to do? So aapka syllabus abhi nahi hua, you're stressing ke time kam reh gaya hai, abhi test aane wala hai, just आप थोड़ी सी देर के लिए अपना माइंड क्लियर करें। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है कि जो आपकी चीज़ रह गई है ना, फॉर एग्जांपल मेरे बायो के 10 चैप्टर्स रहते हैं, मेरे फिजिक्स के 5 रहते हैं, जितने भी मैंने उनको डिवाइड करना है जितने मेरे डेज हैं, और उस समय मैंने वो काम करना ही है। अब जैसे मैं ये नहीं करूँगी कि एक चैप्टर को लेकर बैठ जाऊँगी सुबह से लेकर रात तक और उसी की डिटेल्स में गो थ्रू कर रही हूँ, मेरा बाकी सारा पूरी बुक पड़ी हुई है और मैं एक चैप्टर को लेकर बैठ, तो ऐसा नहीं करना आपने। अगर आपने फिर क्या करना है कि जो उसके हाइलाइटेड पॉइंट्स हैं जस्ट गो थ्रू देम, उसकी एक्सरसाइजेस सॉल्व करें, और अगर उसका भी टाइम नहीं है ना उसको भी रहने दें, फिर आप किप्स या फिर प्री मेड की जो प्रैक्टिस MCQs हैं जस्ट गो थ्रू देम, जो उसके फैक्ट्स हैं वो याद रखें। एंड एक और इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी है कि जो मैंने भी इम्प्लीमेंट की थी कि मैं अपने MCQs पहले ऑनलाइन सॉल्व करती थी क्योंकि मैं अकेडमी नहीं गई किसी, माई इंटायर प्रिपरेशन वॉज ऑनलाइन। सो मैं ऑनलाइन प्रिपरेशन जब करती थी प्री मेड पे या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे कोई MCQ सॉल्व किया, अगर कोई MCQ गलत हुआ आई रोट दैट डाउन ऑन माई नोटबुक, वो वाला फैक्ट या फिर वो वाली चीज़ कहाँ है बुक पे वो सर्च की, वो वाली हाईलाइट की या फिर अपनी बुक पे लिख ली, एंड आई रिवाइज इट एट नाइट, और सोने से पहले उसको रिवाइज कर लिया या फिर टेस्ट से पहले वो जो पॉइंट्स आपके गलत हुए हैं उनको एक बार ज़रूर रिवाइज किया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रैटेजी है आपका सिलेबस अगर कवर नहीं हो रहा तो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को याद रखने के लिए। इसके अलावा आपने क्या कहना, टाइम टेबल बनाना है। अब ये नहीं कि आप सुबह से लेकर रात तक पूरे आप लगे हुए हैं, कोई ब्रेक नहीं लिया आपने, ऐसे नहीं करना। बीच में आपने अपनी हेल्थ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, आप अगर हेल्दी होंगे तभी आप अच्छा परफॉर्म कर सकेंगे। तो सबसे पहले सुबह आप उठेंगे, जस्ट हैव अ हेल्दी ब्रेकफास्ट, उसके बाद आप पढ़ना स्टार्ट करें, बीच में थोड़ी थोड़ी ब्रेक्स में। और अगर जैसे मैं थी, आई यूज्ड टू स्टडी एट नाइट, मैं सुबह बिल्कुल नहीं पढ़ सकती थी, तो मैं सुबह पूरी सो जाती थी और पूरी रात पढ़ती थी। तो जस्ट डू व्हाट वर्क्स फॉर यू, ये नहीं कि आपने दूसरे को देखा कि लोग अकेडमी जा रहे हैं, मेरे फ्रेंड्स से कर रहे हैं तो मैं भी ये करूँ, वैसे नहीं करना। जस्ट डू व्हाटएवर सूट्स यू, आपकी जो रूटीन है आप उसी के हिसाब से चलें, एंड डोंट स्ट्रेस, सब कुछ ठीक हो जाएगा। और इसके अलावा आपने सोशल मीडिया पे टाइम ज़ाया नहीं करना, बस थोड़े से दिन है, इसके बाद जो आपका एडमिशन हो जाएगा तो इट विल बी वेरी वेरी फ्रूटफुल। तो इससे बस यही थी कि अगर आपका सिलेबस नहीं है तो आप इस तरह इसको टैकल कर सकते हैं। इसके अलावा डूज एंड डोंट्स,
तो डूज में जो रिपीटेडली दाव भी बता रहा है, हिबार मरियम सब बता चुके हैं कि डूज में आपने प्रैक्टिस करनी है. प्रैक्टिस कैसे करनी है? प्रैक्टिस बुक्स ले लें, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं. नहीं ज़रूरत, अगर आप अकेडमी नहीं जा रहे, डोंट स्ट्रेस अबाउट इट, सिर्फ अपनी प्रैक्टिस पर ध्यान दें. इसके अलावा आपने क्या करना है, जब आपको स्ट्रेस हो रहा है तो टेक सम टाइम ऑफ, थोड़ा सा नमाज पढ़ लें, अल्लाह से दुआ करें, अपने फ्रेंड्स से कनेक्ट करें. लेकिन ये नहीं कि उसने इतना पढ़ लिया और तुमने कितना पढ़ लिया, इन कन्वर्सेशंस में बिल्कुल इंगेज नहीं करना अपने आप को. और इसके अलावा जो आपके हाईलाइटेड पॉइंट्स हैं बुक में, गो थ्रू देम अगेन एंड अगेन एंड अगेन. सोने से पहले, सुबह उठने के बाद, जब भी टाइम मिले, कहीं जा रहे हैं, रस्ते में हैं, PDFs खोल के अपने फ़ोन पे इनको जितनी बार देखेंगे उतनी आपकी मेमोरी फ्रेश रहेगी. इसके अलावा डोंट्स में वही बात आ जाती है कि सोशल मीडिया से आपने कट ऑफ हो जाना है, फैमिली इवेंट से थोड़े दिनों के लिए, फ्रेंड्स वगैरह से आपने थोड़ा सा डिस्टेंस कर लेना है ताकि इन दिनों में आप अपनी पढ़ाई पर फोकस कर सकें. इसके अलावा ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना कि ये अगर कॉम्पटन इफेक्ट है तो कॉम्पटन इफेक्ट के कब हुआ था, किसने डिस्कवर किया था, पूरी आप हिस्ट्री में चले जाएँ, उसके डिफरेंट डिफरेंट बुक से डिटेल पढ़ें. आपको सिर्फ उसका फॉर्मूला और सब कुछ बेसिक उसकी फैक्ट्स पता होने चाहिए, जो आपकी की बुक्स में भी लिखे होते हैं और जो आपने बुक पर हाईलाइट किए होते हैं. इसके अलावा MCQs आपने ये नहीं करना, मैं अभी अपनी बुक पढ़ लूँ और अपनी जो MCQ प्रैक्टिस है वो एंड के लिए छोड़ देती हूँ. तो साथ साथ आपने प्रैक्टिस करनी है. फॉर एग्जांपल, मैं जो टॉपिक सुबह पढ़ती थी, आई यूज़ टू प्रैक्टिस द MCQs ऑफ दैट टॉपिक एट नाइट. तो अगर आपने फॉर एग्जांपल सर्कुलेशन पढ़ रहे हैं अपनी बायोलॉजी में, तो उसके रिलेटेड एटलीस्ट 100 MCQs आपने प्रैक्टिस करने हैं इन ऑर्डर टू यू नो आपने स्ट्रेंथन करना है कॉन्सेप्ट के लिए. तो यही बस डूज एंड डोंट्स हैं जिनका आपने ख्याल रखना है. ओके, कमिंग ऑन टू फिजिक्स. तो फिजिक्स सबको सबसे ज़्यादा तंग कर दिया, मुझे भी किया था. जब मैंने अपनी MDCAT का फर्स्ट MCQ देखा था फिजिक्स का, तो मुझे वही भूल गया था क्योंकि वो न्यूमेरिकल बेस्ड था और मुझे वो आ नहीं रहा था. एंड आई जस्ट स्ट्रेस्ड के ये क्या हो रहा है, और मैं नेक्स्ट पे चली गई थी. तो ये आपने कहना है कि अगर आपको पहला MCQ ही नहीं आ रहा, तो ये नहीं कि आप उसी को लेके बैठ गए हैं, 10-15 मिनट आपने उस पर वेस्ट कर दिया. जस्ट मूव ऑन टू नेक्स्ट वन वेरी क्विकली, ठीक है? उस पर अपने टाइम नहीं वेस्ट करना. और इसकी प्रिपरेशन कैसे करनी है कि आपने प्रैक्टिस करनी है, जितनी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं उतनी करनी है. सबसे पहले आप पास्ट पेपर देखें कि किस तरह के आते हैं. बेसिकली बहुत शॉर्ट शॉर्ट से क्वेश्चंस आते हैं न्यूमेरिकल्स, जिनके आपके जो शॉर्टकट फार्मूला होते हैं वो आपको मिल जाते हैं, ऑनलाइन में मिल जाते हैं, बुक्स में भी मिल जाते हैं, की बुक्स में. उनको आपने याद रखना है और उन्हीं को आप अप्लाई करते जाएंगे तो आपके MCQs जल्दी जल्दी सॉल्व होते जाएंगे. सबसे पहले थ्योरी बेस्ड जो क्वेश्चंस होते हैं, फॉर एग्जांपल किसी कांस्टेंट की वैल्यू, किसी ऐसा यूनिट की, उनको सबसे पहले सॉल्व करना है. जो न्यूमेरिकल बेस्ड है आपने पढ़ा और आपको लग रहा है यार इसमें न्यूमेरिकल मुझे सॉल्व करना पड़ेगा, आप नेक्स्ट पे चले जाएँ, उसको बाद में करना. इसी तरह अब आपने MCQ की जब प्रैक्टिस करते जाएंगे तो आपने कैलकुलेटर यूज़ नहीं करना. कैलकुलेटर यूज़ नहीं करने के मैं पहले भी बता चुकी हूँ. आप सिंप्लीफाई कर लें, आप एक्सपोनेंट्स को सिंप्लीफाई कर लें, आप फ्रैक्शंस, आप डेसिमल्स को फ्रैक्शंस में ले जाएं, आप राउंड ऑफ कर लें, आप 9 point something को 10 पे ले जाएं. इस तरह आपके आंसर्स रिड्यूस होते जाएंगे. फॉर एग्जांपल हमारे फिजिक्स में वैल्यूज होती हैं, एच इंटू सी एक वैल्यू थी मुझे याद है, सी था स्पीड ऑफ लाइट और एच था प्लैंक कांस्टेंट. तो ये रिपीटेड फार्मूला में यूज़ हो रही थी, एच सी डिवाइडेड बाई एफ और एफ इंटू जो भी आपके फ्रिक्वेंसी और होते थे. तो इस तरह आपकी ये वैल्यूज़ होती हैं ऑनलाइन गिवन के एच इंटू सी की एक आप वैल्यू याद, इससे आपको दोबारा सॉल्व नहीं करना पड़ेगा. तो इससे आप कॉम्पैक्ट वैल्यूज जब याद रखेंगे तो आपके MCQs जल्दी जल्दी सॉल्व होते जाएंगे. इसके अलावा जो स्क्वेयर्स या फिर क्यूबिक वैल्यूज होती हैं, 2 की 3 की 4 की, आपको सॉन्ग जो बहुत रिपीटेडली यूज़ हो रही हैं, आपने उनको याद रखना है. और जो फार्मूला शीट है जो हिबा ने भी बताया, उसको हर रात आपने सोने से पहले उसको ज़रूर गो थ्रू करना है ताकि वो आपके फार्मूला दिमाग में फ्रेश रहे. Okay, thank you, Mariam, for kafi achhi insight diye. And let me just clear it ke your questions will be answered at the end of the session. Don't not worry. We will be going through the YouTube comments, so sare queries aapke solve ho jayenge. If not, there is always the WhatsApp group. We will be guiding you there as well. Theek hai, so do not worry about your questions. Next, we have the videos for numerical prep. Obviously, iski aap screenshot le lo because physics in seconds. I think everyone has heard about physics in seconds. I think, or baki Mahanur Shawal. और ज़ीरो मैथ्स, जस्ट टेक अ स्क्रीन शॉट ऑफ दिस एंड वेन यू डूइंग, अगर आपको कोई न्यूमेरिकल समझ नहीं आ रहे या हाउ टू डू देम, तो जस्ट गो थ्रू दीज यूट्यूब चैनल्स. एंड ऑब्वियसली वी नो के अब तो यूट्यूब ही मेन आपका टीचर बन गया है. इवन वी हम MBBS भी बस यूट्यूब से ही करते हैं मोस्टली. तो जस्ट फोकस ऑन इट. आई विल गिव यू लाइक 10 seconds टू टेक अ स्क्रीन शॉट, देन वी विल मूव फॉरवर्ड. Okay, so now we are inviting Talha Babar. He's from IU Medical College. Iska aapka introduction nahi ho sakega, so first let's
get your introduction, then we move on to the last 25 days schedule. Assalamu alaikum. So I'm Talha Babar. I'm first year MBBS student at IU Medical College. Or I have got one year D8 marks in MDKET, jo ita hamar ke became out there. So aaj jo hum is baat karenge ke last 25 day schedule. तो लास्ट 25 डेज शेड्यूल जो रहता है ना वो वेरी इंपॉर्टेंट होता है स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि स्टूडेंट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं कि हम लास्ट डेज को किस तरह कवर करें. इन द फर्स्ट वीक आप इस तरह करें कि आप जो एमसीक्यूज हैं, सिलेबस है, जो आपसे पेंडिंग है, जो कोर्स आपसे रहता है या आपने कवर नहीं किया, तो फर्स्ट वीक में आप उसको कवर कर लिया करें, क्योंकि जो आपका स्ट्रेस मैनेजमेंट जो फर्स्ट वीक में हो वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि आपसे जो चीज़ें रही होती है वो आप ईजिली कवर हो जाती हैं. और इस तरह करें कि जब आप जब लास्ट डेज में आप रिवीजन करें तो आप मिस्टेक्स को नोट डाउन करें, और मिस्टेक्स जो नोट डाउन करते हैं तो उसको लास्ट डेज में दोबारा साथ साथ जब आप और सब्जेक्ट्स रिवाइज करते हैं तो उसको मिस्टेक्स को दोबारा साथ में देख भी लिया करें, क्योंकि इसलिए आपको फिर जो मिस्टेक्स होती हैं कि आप वो मिस्टेक्स दोबारा रिपीट ना करें. फिर जो वीक टू वीक थ्री, दिस इज द पीरियड वेयर योर प्रिपरेशन इज एक्सपेक्टेड टू बी मैक्सिमम एंड बेस्ट. जो वीक टू होता है उसमें आप इंटायर जो फर्स्ट ईयर सिलेबस है उसको रिवाइज कर ले, और जो वीक थ्री होता है उसमें इंटायर सेकेंड ईयर सिलेबस है उसको रिवाइज कर ले. फिर जो उसकी रिवीजन के बाद आप दोबारा इस ट्राई करें कि आप उन दोनों को एक साथ रिवाइज कर लें, क्योंकि आपने शॉर्ट नोट्स बनाए हुए होंगे तो उस शॉर्ट नोट्स के जरिए आप उन चीज़ों को जल्दी जल्दी से रिवाइज कर लें. देन जो उसके बाद स्लाइड आती है द डे बिफोर MDKET. तो सबसे अहम जो डे होता है हमारी लाइफ में या MDKET टेस्ट में, वो MDKET से जो एक दिन पहले डे होता है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, क्योंकि MDKET में आपने जो जितने से पहले दिन होते हैं उसमें आपने बहुत ही ज़्यादा मेहनत की होती है, और स्ट्रेस ज़रूर बनता है. इवन 100% 99% 90% अगर एक बच्चे की प्रिपरेशन 100% है, अगर एक बच्चे की प्रिपरेशन 90% है, अगर एक बच्चे की प्रिपरेशन 80% है, तो स्ट्रेस ज़रूर होगा, क्योंकि ये एक नेचुरल है कि आप पे स्ट्रेस आएगा. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अल्लाह पर यकीन रखना है और ख़ुद पे कॉन्फिडेंट रहना है कि आपने कितनी तैयारी की है, तो बस आप उसके साथ क्लियर हो जाएंगे इंशाल्लाह. आपको बहुत ही गलत ख्याल आएंगे कि मैं हुआ तो क्या होगा, नहीं हुआ तो क्या होगा, बट आपने सबसे पहले अल्लाह पर यकीन रखना है. इस स्ट्रेस को आप किस तरह मेंटेन कर सकते हैं या इसको आप किस तरह ख़त्म कर सकते हैं, तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम होती है ना लास्ट डे पे, बंदा कहता है कि यार ये तो तीन सब्जेक्ट्स हैं, मैं सब सब्जेक्ट्स को रिवाइज कर लूँ, बट इट इज़ डिफ़िकल्ट टू रिवाइज ऑल सब्जेक्ट्स ऑन लास्ट डे, क्योंकि अगर आप फिजिक्स उठाओगे तो आप न्यूमेरिकल्स के बारे में सारी न्यूमेरिकल्स जो सारे एमसीक्यूज हैं सब कुछ तो नहीं सोल्व कर सकते. अगर आप केमिस्ट्री उठाओगे तो आप केमिस्ट्री भी लास्ट डे पर सारा नहीं कर सकते, बायो उठाओगे तो वो भी आप नहीं कर सकते, सो इट इज़ डिफ़िकल्ट. तो वो ख्याल आप बिल्कुल जहन से निकाल लें कि लास्ट डे पर मैं रिविजन कर दूँगा या मैं सारे बुक्स को रिवाइज कर दूँगा. दूसरी बात जो आती है कि अगर एक बंदा कहता है कि आई हैव प्रिपेयर्ड 100% और मैं कर सकता हूँ, तो उसने किया होगा, उसने शॉर्ट लिस्टिंग बनाई होगी. तो अगर आपने शॉर्ट लिस्टिंग बनाई है और आप उससे रिवाइज कर सकते हैं, सो इट्स बेस्ट 12 बजे तक या 3 बजे तक या एटलीस्ट मैक्सिमम 5 PM तक आप रिवाइज कर सकते हैं, तो उस तक रिवाइज कर लें, उसके बाद रिविजन के जो प्रोसेस है उसको बिल्कुल बंद कर दें. उसके बाद जो टाइम आपके पास बचता है उसमें या तो अपनी फेवरेट गेम खेलें, अगर वो नहीं कह सकते आपसे गेम्स नहीं खेली जा रही तो आप इस तरह करें कि कोई मोटिवेशनल वीडियोज ही देख लें कि आप कल के लिए मोटिवेट हो, कोई जिस तरह स्टूडेंट्स देखते हैं ना तो उससे मोटिवेशन मिल जाती है बहुत ज़्यादा. और अगर वो भी नहीं कर सकते तो कुरान की तिलावत कर ले, जिक्र करें, इससे कोई और चीज़ बेस्ट नहीं है. और सबसे अहम बात ना कि MDKET के टाइम में आपको ऐसी कोई ना कोई चीज़ नहीं देखने को मिलेगी, और लास्ट डे भी आपको कोई ना कोई नई चीज़ देखने को मिलेगी. तो लास्ट डे पे अगर आपको कोई नई चीज़ देखने को मिले तो उस पर खुद स्ट्रेस ना हुआ करें, मतलब वो स्ट्रेस ना उठाए कि यार मैंने ये नहीं की या ये मैं नहीं कर सका, लोगों ने किए होंगे, उस पर बिल्कुल स्ट्रेस ना उठाए. अगर आपकी किस्मत में होगी तो आपने जो किया है वही आपके टेस्ट में आएगा और आप क्लियर कर सकेंगे. नेक्स्ट MCQ मार्किंग स्ट्रेटजीज. तो टेस्ट के दिन पे जो सबसे अहम स्ट्रेटजी है ना कि MCQs को हम किस तरह मार्क करें, कौन से MCQs पहले करें, और यही टाइम मैनेजमेंट इशू या MCQs को मार्क करना या पेपर को अटेम्प्ट करना, इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट इशू जो टेस्ट में हमें फेस आती है. मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स जो इसी से मार्क आ जाते हैं, इसी से पीछे रह जाते हैं कि MCQs को किस तरह सॉल्व करें.
एमसीक्यू सॉल्व करने के लिए आपने सबसे पहले बायो के एमसीक्यूज करने हैं, क्योंकि बायो के एमसीक्यूज इस तरह होते हैं कि मोस्ट ऑफ द 90-95-98% जो एमसीक्यूज होते हैं वो या तो बुक के लाइन से दिए होते हैं या एग्जैक्ट वही एमसीक्यूज होते हैं जो हमारे बुक में होते हैं, मीन रट्टा बेस्ट। सो अगर एक एमसीक्यूज आपका एक मिनट ले रहा है, तो अगर आप बायो के एमसीक्यूज है तो वो आपका 5-10 सेकंड लेगा, क्योंकि वो एग्जैक्ट लाइन होगी ना। तो आप सबसे पहले बायो के एमसीक्यूज करें, अगर उसमें आपको कोई मुश्किल लग रहा है तो गो पास थ्रू इट, उसको छोड़ दें। और जब दोबारा, क्योंकि टेस्ट को आपने 2-3 दफ़ा देखना है ना, कि आप टेस्ट पे 2-3 दफ़ा नज़र दौड़ाएंगे, पहले एक दफ़ा, फिर दूसरी दफ़ा, फिर तीसरी दफ़ा, तो इसी तरह आपके जो एमसीक्यूज रह गए तो फिर आपने दोबारा उसको करने हैं। द सेकेंड थिंग इज फिजिक्स। तो फिजिक्स में बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को प्रिपरेशन के टाइम भी मसला होता है, टेस्ट अटेंडेशन के टाइम भी मसला होता है, विच इज़ द वेरी मेन इशू। और बिल्कुल इस तरह नहीं होते जिस तरह आप सोचते हैं, मतलब कि मुश्किल हो या मतलब मुश्किल एमसीक्यूज आएंगे, बिल्कुल वो इस तरह कैलकुलेशन इजी होती है। बट फिर भी आपने पहले उस एमसीक्यूज को देखने हैं जो थ्योरेटिकल बेस्ड है, न्यूमेरिकल बेस्ड नहीं है। अगर न्यूमेरिकल बेस्ड में आपको डिफिकल्टी फेस आ रही है तो आपने उसको छोड़ देनी है और लास्ट में करना है, क्योंकि लास्ट में फिर सब कुछ बंदे को आता है, बट स्टार्टिंग में एक स्ट्रेस होता है ना, स्ट्रेस मैनेज करना होता है आपने, तो आपने उस स्ट्रेस को मैनेज करना है और जो मुश्किल एमसीक्यूज है उसको छोड़ के आगे जाना है। दूसरी बात, अगर टेस्ट में इस तरह होता है कि कभी टेस्ट बहुत मुश्किल होता है और कभी टेस्ट बहुत आसान होता है, सो इफ द टेस्ट इज इजी तो आपने बिल्कुल केयरलेसनेस नहीं करनी, आपने इस तरह नहीं करना कि बस जल्दी जल्दी टेस्ट कर दे और बस फारिग हो जाए। आपने टेस्ट में इस तरह देखना है, क्योंकि अगर इजी होता है तो जो ऑप्शंस होते हैं उसमें 2-3 ऑप्शन जिस तरह बना देते हैं कि आपको लगेगा कि ये ऑप्शन भी ठीक है, दूसरा ऑप्शन भी ठीक है, तीसरा ऑप्शन भी ठीक है, तो आपने ऑप्शंस को इस तरह सही तरीके से 2-3 दफ़ा देखना है ताकि आप सही ऑप्शन को सेलेक्ट कर दें। Okay, thank you so much, Talha, for guiding about the exam day preparation वगैरह. And exam day और उससे पहले वाला जो time होता है, that is the most important period of your MDCAT, because stress levels high होते हैं उस time, आपको समझ नहीं आ रहा तो क्या करना है. तो that was a good insight. Let's move on to Maryam, and she will be guiding you guys some more study strategies, जो कि अक्सा, she kind of discussed about these as well. Right. So as we all know that you are not supposed to take the calculator with you on the MCAT, chemistry ke questions, physics ke questions, ye sab calculator ke baghair karne hote hain. To being familiar ke aap kis tarah se, without using a lot of time, without using a lot of energy, aap kis tarah se calculations kar sakte hain, theek hai, basic jo decimals se fraction conversions and basically all that class 5 maths jo neglect kar diya hota hai humne 9 10 11 12 ki classes mein, wo and that again comes with questions. अब जैसे chemical equilibrium के questions आते हैं chemistry में, तो square roots को जिस तरह से round off करना है उसका भी तरीका है. For instance, अगर आपको calculate करना है root 10, ठीक है, तो root 10 की जो nearest value बनेगी वो root 9 है, root 9 is 3. तो इस तरह से you need to be smart with your calculations. इस तरह से NTS के जो questions थे synth के, I've seen a lot of them, especially in chemical equilibrium वाला chapter. Again, it comes down to questions. The more questions you do, the better you get at all of this. So moving on, Umar. And this is very important, exam day tips. So Talha has also been talking about this, ke exam se ek din pehle, you know, you need to be in the right mindset basically. Agar aap exam dene ja rahe hain, to exam mein aapka right state of mind hona is very important. Aap agar ja rahe hain, make sure you have your documents, theek hai? Exam se ek raat pehle, make sure you've packed your, you prepared your outfit, आपने अपना अपने documents आपने सारे रख लिए हैं, the admit card that PMDC has given you, I think they will be giving you, the admit card, the stationery, if you're taking a clipboard along with you, जो hard board होता है वो आप रख लें, ठीक है, and water bottle, make sure that you stay hydrated during the exam as well. अच्छा, and one more thing, आप जब test venue पे जाते हैं ना, तो make sure कि you don't surround yourself with a lot of people. आप अपना काम करें, बिकॉज अब जब एग्जाम देने का वक्त आता है ना, तो सब अपना अपना होता है. तो एग्जाम के वक्त यू विल सी पीपल, यू नो, दे विल बी डिस्कसिंग क्वेश्चंस. मेरे सेंटर में तो लोग पेपर के बीच में भी क्वेश्चंस डिस्कस कर रहे थे, आई डोंट नो हाउ, बट मेक श्योर कि आप जब आप पेपर कर रहे हो, यू आर फोकस्ड ऑन योर ओन पेपर, किसी के साथ क्वेश्चंस डिस्कस करने की जरूरत नहीं है. टेक अ डीप ब्रेथ एंड जस्ट मेक श्योर कि आप अपनी वेलबींग और अपनी हेल्थ को आप प्रायोरिटाइज करें इन दीज लास्ट फ्यू डेज. और एग्जाम के दिन भी मेक श्योर यू हैव अ गुड ब्रेकफास्ट, टाइम पे निकलें, ट्रैफिक इशूज हो जाते हैं वेन्यू तक पहुँचते हुए. एंड अनदर टिप दैट आई वुड लाइक टू गिव इज के इफ़ इट इज़ पॉसिबल फॉर यू, जब आपको अपना वेन्यू पता चल जाता है ना एडमिट कार्ड पर, तो आप
वेन्यू से एक दिन पहले जाके एग्जाम से एक दिन पहले जाके विजिट दैट वेन्यू इफ दैट्स पॉसिबल फॉर यू. जैसे लास्ट ईयर हमारा हुआ था, सो माई एम डी कैट वॉज इन एनी डी यूनिवर्सिटी. सो बिफोर द एम डी कैट आई वेंट टू द वेन्यू एंड यू नो आई जस्ट टुक अ ब्रीफ. ऐसे बाहर से मैंने देखा कि अच्छा यहाँ पे है, थोड़ा बहुत अरेंजमेंट्स देखी. तो इस तरह से होता है कि आप जरा फेमिलियर हो जाते हैं जगह से भी. इफ यू आर गोइंग विद योर फैमिली तो फिर आपके फैमिली भी यू नो देर एट ईज के अच्छा हाँ यहाँ पे आना है, ऐसे आना है, इस वक्त आना है. तो दैट इज जस्ट अ टिप इफ दैट्स फीजिबल फॉर यू ऑल. एंड इन द एंड जस्ट प्रे, टॉक टू योर फैमिली, मेक श्योर यू गिव योर सेल्फ टाइम टू रिलैक्स, बिकॉज अब आपने पढ़ाई कर ली है, अब आपने परफॉर्म करना है. एंड परफॉर्म करने के लिए अनलेस यू आर नॉट इन द राइट स्टेट ऑफ माइंड यू कैन नॉट गिव इट योर बेस्ट. So moving on, YouTube channels for revision. Again, like Umar said, hum MBBS mein aake bhi, we're relying on YouTube. We're probably going to be getting our degrees off of YouTube. Theek hai, toh physics mein, physics wala is a very, very good teacher that I used to watch. I think all of us have watched physics wala. Bahut saare teachers hain, friends physics hain, Bilal Zia, physics in seconds. Ab agar aapko past papers karte karte lag raha hai ki mera ye topic weak hai, toh aap inki videos aap jaake zarur dekhein. फिर बहुत सारे चैनल्स जो हैं दे हैव समथिंग कॉल्ड वन शॉट वीडियोज. तो वन शॉट वीडियोज का पर्पज ये होता है कि दे विल इट्स लाइक अ स्प्रिंट जैसा कि आपको एक ही गो में पूरा टॉपिक को ओवरव्यू दे देते हैं, फॉर्मूले रिवाइज हो जाते हैं. सो वन शॉट वीडियोज आर वेरी गुड. एंड केमिस्ट्री में फॉर ऑर्गेनिक केमिस्ट्री पर्टिकुलरली वाजिद अली कम्बो, पर्टिकुलरली फॉर फ्रॉम फेडरल एंड पंजाब, एंड दीज चैनल्स यू कैन वॉच. एंड बायोलॉजी में रितु रतिवाल इज़ एन ऑसम टीचर. And Amoeba Sisters, if you want like, you know, short animated videos. Lekin main, I mean, Amoeba Sisters abhi tak recommend nahi karungi kyunki, you know, you've moved past that point. Ab aap zyada zyada past papers hi karein, so that's more effective. So I think I'll hand it over to Umar. Okay, thank you, Mariam, so much. Kisi ne agar screenshot leni hai, you can get a screenshot in 10 seconds ke baad. We will have Daud. He will cover the rest of the topics. Or phir we have just my part, uske baad. Also, we are getting, obviously, हमें पता है कि नमाज का टाइम है, तो we're just finishing at finish it up very quickly. तो do not worry. Obviously, नमाज आप पढ़ सकते हो 9:30 तक. That's not a case. So let's move to Daud. So I'll discuss how to study effectively. So basically, आपने अपने दिन को ना divide करना है कि हर बंदे का अपना होता है, उसने कितना पढ़ना है. ठीक है, 10 hours, 12 hours, 14 hours, कुछ लोग 18 hours भी पढ़ते हैं, मुझे नहीं पता किस तरह पढ़ लेते हैं. तो इस आपने इस तरह ना अपना सेट करने का, मैंने पढ़ना है कि लेट्स सपोज बायो का एक चैप्टर कवर करना है, फिजिक्स करना है, या जो भी करना है आपने फिजिक्स. ठीक है, तो आप कर लो कि मैंने 8 hours a day पढ़ना है. ठीक है, लेकिन वो 8 hours कॉन्टिन्यूसली नहीं होने चाहिए. ठीक है, अगर आपने 2 hours पढ़ा है तो टेक अ 30 minutes ब्रेक, उसमें आप कोई व्लॉग देख लो, जॉगिंग कर लो, बाय फोन यूज करो, ताकि आपका माइंड जो आपने चीज पढ़ी है ना उसको ग्रेस्प कर ले. ठीक है, अगर आप कॉन्टिन्यूसली पढ़ोगे अगले 2 घंटे भी लगा दोगे, फिर 2 घंटे तो जो चीज आपने पढ़ी होगी माइंड उसको आप पढ़ तो लिया होगा, आप सेटिस्फाई होगे कि मैंने 1.5 चैप्टर कर लिया, लेकिन वो चीज आपको याद नहीं होगी. ठीक है, तो आप वही छोटे छोटे ब्रेक्स लो उसको, ताकि आप वो चीज सही तरह उसको समझ सको. ठीक है, एमडी कैट में हमने देखा है कि मेरे दोस्त भी वो चीजों को मतलब एक वीक में बायो कर लेंगे, लेकिन जब वो फिजिक्स स्टार्ट करेंगे वो बायो भूल चुके होंगे, क्योंकि बस उन्होंने जल्दी में किया होता है, चीज़ को समझते नहीं है. एमडी कैट में ये है कि जैसे आपने फिजिक्स कर ली ना, तो फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है कि आप एक दफ़ा कर लो ना तो उसमें दोबारा चीज़ समझने वाली कुछ नहीं होती, उसमें सिर्फ प्रैक्टिस होती है. ठीक है, तो ये चीज़ मैं कहूँगा कि अब आपने पढ़ लिया, तो मैं तो ये कहूँगा कि सिर्फ रात को, जिस तरह आप हर बंदे का अपना होता है घर का इन्वायरमेंट होता है. ठीक है, मैं प्रेफर करता था कि रात को पढ़ूँ, क्योंकि दिन में शोर होता है, नॉइज़ होती है, पढ़ नहीं सकते. ठीक है, रात को पढ़ता था, ठीक है, दिन को सोया, ठीक है, दिन को दोबारा भी सोता था. लाइक अगर 3-4 घंटे पढ़ लिया तो एक पावर नैप लो आधे घंटे का या घंटे का, तो आप दोबारा आपकी एनर्जी होती है वो रिस्टोर हो जाती है, ये होता है आप रेस्ट करते हो. तो मेरे ख्याल से रेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है. कॉन्टिन्यूसली आपको स्टडी नहीं करना चाहिए, साथ साथ इन्जॉय करना चाहिए. ठीक है, लेकिन वो इन्जॉय एक स्पेसिफिक टाइम होना चाहिए, आपने रखा होना चाहिए कि अब ये नहीं कि आप 1 घंटा इंस्टाग्राम स्क्रॉलिंग पे लगा दो. ठीक है, 10 मिनट्स इंस्टाग्राम देखो जरूर, छोड़ो नहीं, क्योंकि अगर आप इंस्टाग्राम छोड़ दोगे, ठीक है, एक दिन नहीं देखोगे, 2 दिन नहीं देखोगे, तीसरे दिन आप इंस्टाग्राम पर जाओगे तो आधा दिन लगा दोगे. ठीक है, क्योंकि आपकी फीड पूरी भर चुकी होती है. तो वही 10 मिनट्स आप दोगे ना इंस्टाग्राम को, आपकी वो क्रेविंग भी नहीं रहेगी. ठीक है, और आप बस 10-10 मिनट रोज दोगे तो आप बाकी सही तरह पढ़ भी सकते हो. नाउ कमिंग टू टाइम मैनेजमेंट, मैं टाइम मैनेजमेंट की पहले भी बात कर चुका हूँ कि दिन को डिवाइड करो आप. ठीक है, और जो 2 घंटे पढ़ रहे हो आराम से सुकून से कमरे में बैठ के, वो 2 घंटे प्रॉपर उस जिस सब्जेक्ट को दे रहे हो, पर्टिकुलर सब्जेक्ट को वो दो.
ठीक है, और मतलब एमसीक्यूज की तरफ आ जाओ, आप एमसीक्यूज का किस तरह करना है। तो एमसीक्यूज में यही कहूँगा कि आपके आप लास्ट 2-3 वीक्स रहेगा, मेरे ख्याल से अभी तक एक्सटेंड हो गया तो 4 वीक्स आई गेस। तो आपने क्या करना है कि आप एक टॉपिक किया आपने, उसके एमसीक्यूज जिस तरह अच्छा भी बता चुके, प्रैक्टिस करो ठीक है। और आपको ऐसा टाइम आएगा कि आपको लगेगा कि यार मैं भूल गया हूँ, क्योंकि जब एक सब्जेक्ट करते हो ना, ह्यूमन ब्रेन है, चीज़ भूल जाते हैं, इंसान टॉपर्स ही भूल जाते हैं। आपको लग रहा होगा कि हम पूरा पूरा दिन पढ़ते थे, लेकिन इस तरह नहीं होता। हमें भी लगता था कि हमारे सीनियर जिनका मार्क्स दिखते थे, ये पूरा पूरा दिन पढ़ते होंगे। तो इंशाल्लाह इस दफा आप जब मार्क्स लेंगे 190+, तो आपको पता चल जाएगा कि इफेक्टिव स्टडी की वजह से ही आते हैं, 18-18 घंटे पढ़ने से नहीं आते, ठीक है। तो टाइम मैनेज करें, प्रॉपर सब कुछ करो, लेकिन जो पढ़ने का टाइम है उसमें सही 2-3 घंटे पढ़ो, फिर ब्रेक लो, एंजॉय करो बस। स्ट्रेस मैनेजमेंट, इसमें मेरा तो एक बेसिक सा इसमें मेरा था पॉइंट कि क्या स्ट्रेस किस तरह मैनेज करना है। स्ट्रेस लेने से ना कभी भी आपके मार्क्स ज़्यादा नहीं आएंगे, तो स्ट्रेस लेने का फ़ायदा ही नहीं है, ठीक है। अगर आपकी तैयारी है ना 160 मार्क्स वाली, स्ट्रेस लेके आप उसको नीचे ही लेके आते, 140 मार्क्स तक ले आओगे आप उसे, ठीक है। कभी भी स्ट्रेस से मार्क्स आपके ज़्यादा नहीं आते, ठीक है। अब आपने एक चीज़ पढ़ ली है, ठीक है, आप फिजिक्स पढ़ रहे हो, लेकिन आप सोच रहे हो यार बायो का मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप में एक एमसीक्यू आया था, ऑल्दो मैंने वो चैप्टर किया है पर मुझसे सही सॉल्व नहीं हुआ, ठीक है। तो आप उसका फजूल में स्ट्रेस ले लेते हो और आप वो फिजिक्स भी सही तरह नहीं कर सकते, ठीक है। तो जब आप एक चीज़ पर फोकस कर रहे हो उस तक रहो, ठीक है, और बाकी जो चीज़ें आपके साथ दूसरे सब्जेक्ट्स के चल रहे हैं कि यार मुझसे ये एमसीक्यू सॉल्व नहीं हुआ, ये नहीं हुआ, तो स्ट्रेस लेने का बिल्कुल फ़ायदा नहीं है, ठीक है। स्ट्रेस से आपके मार्क्स कम नहीं आते हैं, अगर तो स्ट्रेस से आप टॉप कर सकते हो तो मेरी तरफ से आप स्ट्रेस लेते रहो जितना लेना, लेकिन स्ट्रेस का कोई फ़ायदा नहीं है लाइफ में। और 160 अगर आप कह रहे हैं स्ट्रेस से, वो कम ही होते हैं, तो ठीक है। अगर स्ट्रेस आ रहा है तो इसको कम किस तरह करना है, इसको इस तरह करना है कि अगर आप पढ़ रहे हो और आपको हो रहा है अगर मुझसे चीज़ नहीं हो रही, बुक्स बंद करो, वो नहीं होगी उस टाइम, ठीक है, जब तक आप ब्रेक नहीं लोगे। ब्रेक लो, रनिंग पर चले जाओ, रनिंग या जिम करो, आप पूरी आपकी बॉडी एक्टिव हो जाएगी, ठीक है। या एक पावर नैप ले लो, या ड्राइविंग करने के लिए निकल जाओ फुल म्यूजिक ऑन के साथ, ताकि आपको एक वाइब आए और फिर वापस आओ उधर से कंटिन्यू करो। क्योंकि आप पढ़ पढ़ के अपने आपको फजूल में स्ट्रेस फुल आपने किया होता है, तो आपकी बॉडी जो होती है उसने एक उसका एक फंक्शन है, उसने 10 घंटे अगर काम करना है सही तरह तो 10 घंटे वाला काम करेगी वो, अगर आप उससे 16 घंटे वाला काम लेंगे तो वो नहीं कर सकेगी। तो बस इजी रहो, एमडी कैट इतनी कोई बड़ी चीज़ नहीं है, हम बस उसको स्ट्रेस ले लेके ना बना देते हैं। सो बस स्ट्रेस नहीं लेना, ईजी रहना, घबराना नहीं। एग्जैक्टली, आई रिमेंबर बिफोर माई एमडी कैट लास्ट डे पे मैंने कुछ नहीं किया था, आई वॉच्ड अ शो, पता नहीं, और उससे आई थिंक मेरा स्ट्रेस भी कम हो गया था। So, coming on to the main question, should you go to academy in the last week or 2 weeks, aap keh sakte ho. So, personally, it is up to you. I personally did not go to academy. Maine self-study ki thi. Main academy shuru mein gaya tha, but I left because uska schedule bahut change tha. Kyunki I was a night person, academy subah 6 baje shuru hoti thi. Main subah 6 baje so raha hota tha. So, my routine was very different. So, फर्स्ट ऑफ ऑल अपना एक कॉन्सेप्ट क्लियर कर लें, अकेडमी इज़ नॉट नेसेसरी फॉर एसिंग एमडी कैट। अगर आपको कोई कह रहा है कि तुमने अकेडमी नहीं ज्वाइन की, तुम्हारा एमडी कैट नहीं होगा, तो वी आर हेयर, अक्सा इज हेयर, हिबा इज हेयर, वी डिड नॉट गो टू अकेडमी फुली, ठीक है। उसके बाद एक और मेन चीज़ आती है कि अकेडमी लास्ट डेज में मैं इसलिए रिकमेंड नहीं करूँगा क्योंकि आपका चंक, अ ह्यूज चंक ऑफ योर टाइम गेट्स वेस्टेड, क्योंकि आपने ट्रैवल करना होता है, तैयार होना होता है शुरू सुबह, उसके लिए ट्रैवलिंग उसमें काफ़ी ज़्यादा, लाइक आप घंटा लगा लो ना सुबह, नाश्ता, ट्रैवलिंग, तैयार होना एकेडमी के लिए, उसमें घंटा तो मिनिमम लग जाएगा ना, तो उसमें आप काफ़ी कुछ कर भी सकते हो फ्रॉम एमसीक्यूज प्रैक्टिस वगैरह, ठीक है। उसके बाद डिस्कशंस, अब एकेडमीज में अगर आपने FLPs करने हैं एकेडमीज में, तो आप एक काम करो कि डिस्कशंस ना करो, FLPs कर लो, खुद ही आप उन अपने वीक पॉइंट्स को देखो और चेक करो, और अगर FLPs अकेडमी जाके बेस्ट होगा कि आप FLPs की PDFs वगैरह या पिक्चर्स वगैरह ले लो और घर पे ही सॉल्व करो, लेकिन विद ऑनेस्टी ना। आप अकेडमी में कुछ, आई नो पर्सनली, बिकॉज अकेडमी में ये होता है कि साथ वाला बता रहा होता है, हाँ इसका आंसर ये है, इसका आंसर ये है, तो आपने ऑनेस्टली सॉल्व करने क्वेश्चन, बिकॉज एमडी कैट में आपको कोई नहीं बताएगा कि जी हाँ उसका आंसर वो है, यार ये कर लो, वो कर लो, आप सिर्फ खुद होंगे, ठीक है। तो मेक श्योर आप अपने आप को टाइम टेस्ट मोड और सबसे फेमिलराइज करो, बेशक अकेडमी के FLPs दे रहे हो, कोई और दे रहे हो, ठीक है। और लास्ट थिंग आती है यूट्यूब, यूट्यूब सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है, ठीक है। तो अगर आप अकेडमी नहीं भी जा रहे तो यूट्यूब, आप ऑब्वियसली यूट्यूब तो अब हर फील्ड, बल्कि अकेडमीज के टीचर्स भी अब यूट्यूब पे कर रहे हैं। आई रिमेंबर मैं टॉर्शिया में था, तो वो बोले टीचर्स दे स्विच टू यूट्यूब एंड नाउ दे आर टीचिंग ऑन यूट्यूब एज वेल।
तो YouTube is also one of the source. Last, we have the last slide, that is myths about the MDCAT. Very important slide because we often get asked these questions. सबसे पहले तो MDCAT system is always consistent. नहीं, आज हमने देख लिया MDCAT delay हो गया. पहले बोल रहे थे नहीं होगा delay, कुछ भी नहीं होगा, अब delay हो गया. Last year क्या हो रहा था, ऑनलाइन से जो है वो उन्होंने कर दिया था शिफ्ट, पहले नेशनल था प्रोविंशियल था. तो इट इज़ नेवर कंसिस्टेंट, यू कैन नेवर ट्रस्ट BMDC इन MDCAT, इज जस्ट सैड रियलिटी. पता नहीं कब सिस्टम सही होगा. सेकंड, वो एकेडमी वाली बात आ जाती है. थर्ड इज स्टडिंग मोर देन 10 आवर्स इज नेसेसरी, टोटली नॉट ट्रू. जैसे दाऊद ने बताया, ही स्टडीड लेस, आई स्टडीड लेस एज वेल. कुछ लोग ज़्यादा पढ़ते हैं, इट्स अप टू यू, ठीक है. वो आपका कैलिबर होता है, वो डिपेंड करता है. कोई चीज़ बंदे को 2 घंटे में समझ आ रही है, किसी को वो 5 घंटों में समझ आ रही है. बस आपका गोल ये होना चाहिए कि जो चीज़ आप समझ रहे हो, आपको जितना टाइम लगे वो कंप्लीट हो जाए उस दिन, ठीक है. फॉर एग्जांपल, अगर मेरा फोर्स एंड मोशन है तो मुझे अगर 10 घंटे लग रहे हैं, तो दूसरे बंदे को अगर वो 2 घंटे लग रहे हैं, तो हम दोनों का गोल सेम होना चाहिए कि हमारा कंप्लीट तो हो एटलीस्ट. You won't be able to get admission in public. Okay, A-levels or FSC score इतना नहीं matter. अभी आप मुझसे बच्चे पूछना कि FSC score मेरा low है, मैं MDCAT दूँ या ना दूँ. You should definitely give MDCAT, क्योंकि A-levels वालों के तो equivalency का मसला होता है. FSC में भी अगर आपके 900 या इससे हैं, तो 190 marks अगर आपके आ जाते हैं या 180 plus, you are in the safe spot, ठीक है. And it is not hard to get 180 marks in MDCAT. तो जिस अभी FSC को छोड़ दो, FSC इज डन, इम्प्रूवमेंट दे देना, कुछ कर लेना, लेकिन अभी FSC स्कोर पे बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है. जस्ट फोकस ऑन द MDCAT. नेक्स्ट इज प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस आर नॉट गुड, दैट इज ऑल्सो मिसकंसेप्शन. सबसे बेस्ट प्राइवेट मेडिकल कॉलेज तो AKU है, तो वो तो उनका तो अपना एक अलग टेस्ट होता है. बट वीन वी टॉक अबाउट शिफा, वी टॉक अबाउट जैसे हमारे पास दूसरे आ जाते हैं, तो दे आर रियली गुड. CMH आ गया, तो इफ़ समवन टेल्स यू के जी तुम्हारा प्राइवेट में एडमिशन हुआ है या इधर हुआ है, तो डू नॉट लिसन टू देम, बिकॉज दे आर इक्वली गुड. एंड इन MBBS टू बी ऑनेस्ट, बस पैसों का होता है कि प्राइवेट में पैसे ज़्यादा देने पड़ते हैं. स्टडीज़, पढ़ाई सबने वैसे खुद ही करनी होती है इन MBBS. तो दैट वॉज समथिंग थी. और ऑब्वियसली आप सबको पता है कि 14th August जस्ट पास, टुडे इज 15th August एंड देयर इज आज़ादी सेल गोइंग ऑन. 75% ऑफ इज ऑन प्रीमेड. MCQs practice ज़्यादा से ज़्यादा करें. If you haven't tried PMed, try it. And obviously मैं आपको, the code is final dive. Let me just give you a brief sa intro about PMed. Let's move to the website. Let me just share some insights on you. तो जो लोग PMed use कर रहे हैं, सबसे पहले मैं उनको थोड़ी सी news बता दूँ PMed के बारे में. सबसे पहले तो you will realize कि there are new stuffs on PMed. सबसे पहले फ्लैश कार्ड्स आ गए. फ्लैश कार्ड्स में बेसिकली आई कैन सेव एनी क्वेश्चंस और मैं कोई भी रैंडम फ्लैश कार्ड्स दूंगा और वो मुझे उसका आंसर दे देगा. फॉर एग्जांपल, लेट्स स्टार्ट, फिल इन द वी सॉ अ क्रिकेट मैच, वो उसका आंसर दे देगा. तो इफ़ यू वांट टू ऐड फ्लैशबैक्स, दिस इज़ अ रियली गुड थिंग. स्टैट्स, ऑब्वियसली पहले आपको पता है दिस स्टैट, ये सबसे ज़्यादा मैं यूज़ करता था. फॉर एग्जाम्पल, आज 13th August को मैंने 64 MCQs किए हैं, 31st July को मैंने 3 MCQs किए थे. दिस इज़ अ गुड ट्रैक. आपका गोल होना चाहिए कि आपने अगर आज 64 किए हैं, कल आपके 100 MCQs हों. इसी तरह अपनी पेस बढ़ाते रहें MDCAT के साथ. लीडर बोर्ड्स, आज का लीडर बोर्ड क्या है, अब्दुल करीम इज़ समवन हु इज़ ऑन द टॉप, यानी उन्होंने 1.1 के MCQs आज सॉल्व किए हैं, दैट इज़ अ लॉट. एंड हुबा नूर, शी सॉल्व अराउंड 2000 MCQs टूडे. तो देर इज़ ऑल्सो दिस लीडर बोर्ड जो कि आप चेक कर सकते हो. And this also gives you an incentive. Merit aap calculate kar sakte ho. So these are the new stuff on pre-med. Secondly, if we talk about MCQs, to pre-med pe yearly papers, MDCAT 22, PMC ke sare practice questions which are really good. Topicals hamare paas aa jate hain, jaise hamare paas aa gaya. Uske baad mocks hain. Mocks zarur attempt kare. I attempted the mocks. और आपको पता है जो AKU का टेस्ट इस साल आया, उसमें 15 क्वेश्चंस आए थे प्रीमेट से. इसी तरह लास्ट ईयर भी AKU के क्वेश्चंस रिपीट हुए थे. एंड इफ़ आई टॉक अबाउट नम्स, तो नम्स आधा पास्ट पेपर से आया था और पास्ट पेपर्स वन ऑन प्रीमेट और उनके मॉक से भी आया था. देन वी ऑल्सो हैव द वीडियो सेक्शन ऑन इट. क्वेश्चन बैंक की बात करें तो वी हैव टॉपिक वाइज MCQs ऑन एवरी क्वेश्चन. लेट मी जस्ट जैसे हमारे पास इंग्लिश में सारे क्वेश्चंस हैं, बायोलॉजी में हर चैप्टर से रिलेटेड. फॉर एग्जांपल, लेट्स गो टू वर्ड्स बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स.
बायोलॉजिकल मॉलिक्यूल्स के पास्ट पेपर क्वेश्चंस होते हैं जिसमें सिर्फ आपको उस चैप्टर से पास्ट पेपर क्वेश्चंस मिलते हैं एंड वी हैव प्रैक्टिस क्वेश्चन जो कि 789 क्वेश्चंस हैं तो यू हैव अ वास्ट बैंक ठीक है और लेट्स गो फॉर एग्जांपल द मोस्ट अबंडेंट कार्बोहाइड्रेट इन नेचर इज तो वो आपको उसका आंसर वगैरह बता देते हैं ठीक है एंड देन वी कैन ऑल्सो एड दीज टू फ्लैश कार्ड्स डेली टेस्ट आप हर रोज सॉल्व किया करें बिकॉज इट इज इम्पॉर्टेंट और इट इज़ इम्पॉर्टेंट एंड इफ वी टॉक अबाउट दी बंडल्स अगर किसी ने खरीदना है प्रीमेड तो यू कैन बाय एनी बंडल वट एवर सूट्स यू मॉक्स लेने हैं मॉक्स आर मोस्ट मॉक्स एंड पे काफ़ी लेते हैं बट द बेस्ट बंडल इज द एम डी कैट और प्रीमेड एक्सक्लूसिव बंडल क्योंकि नम्स की भी तैयारी उससे हो जाती है वट यू हैव टू डू इज फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू एड इट देन आपकी कार्ट में आ जाएगा फॉर एग्जाम्पल आई हैव द एक्सक्लूसिव बंडल आई विल गो टू द कार्ट जो हमारे अभी कूपन कोड है इस सेशन का दैट इज फाइनल डाइव आई अप्लाइड फाइनल डाइव एंड आई गॉट 50% ऑफ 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 70% ऑफ एज वेल ठीक है 75% ऑफ था उस पर फर्दर 50% ऑफ आपको इस कोड पे मिल रहा है देयर इज नो अदर कोड राइट नाउ तो ये कोड सिर्फ एक दो दिन के लिए होगा जस्ट गेट इट एंड देन यू कैन ऑब्वियसली प्रोसीड टू चेक आउट पेमेंट अपलोड करके एंड यू विल गेट द उसके बाद जैसे ये फहद हैं हमारे उन्होंने सब कुछ बताया हुआ तो दैट वाज द एंड ऑफ द सेशन आई वुड पर्सनली लाइक टू सब आपको व्हाट आर द एंड रिमार्क्स ऑफ एवरीवन ओके सो फर्स्ट लेट्स सबसे पहले हम अक्सा से पूछ लेते हैं तो अक्सा व्हाट वुड यू एडवाइस द स्टूडेंट्स अपीयरिंग फॉर द एमडी कैट फाइनल तो बस मैं ये एडवाइस करूँगी कि जो आपने जितने भी यूजफुल पॉइंट्स इस सेशन से लिए हैं आप उनको इम्प्लीमेंट करेंगे अपनी लाइफ में जो आपके रिमेनिंग डेज रह गए हैं जो 3 to 4 weeks हैं जस्ट यूटिलाइज देम प्रैक्टिसिंग द एमसीक्यूज आप अपनी नॉलेज में जितना आप कर सकते हैं उतनी नॉलेज में इजाफा करें आप प्रैक्टिस करें और आप अनहेल्दी कॉन्वर्जेशन है कि उसने कितना पढ़ लिया इसने कितना पढ़ लिया उससे उतने बिल्कुल इंगेज नहीं होना जस्ट फोकस ऑन योर सेल्फ आप अपना अल्लाह से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करें दुआ करें और अपनी अपनी फुल बेस्ट मेहनत करें अपना बेस्ट दें ताकि आप नेक्स्ट ईयर अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज में जा सकें एंड बेस्ट ऑफ लक टू ऑल द एस्पिरेंट्स दिस ईयर और इंशाल्लाह आप बहुत अच्छा टेस्ट आप दे सकेंगे ओके मरियम व्हाट आर योर फाइनल रिमार्क्स Right. So my final remarks would be that we know that this is a very difficult time. ठीक है ये PMDC वाले PMC वाले whoever is conducting the MD CAT ये हर साल कुछ ना कुछ करते हैं And the thing is के you know what you need to maintain your mental health. ठीक है ये लोग कुछ ना कुछ uncertainty हर साल होती है This year we were expecting के MD CAT नहीं delay होगा syllabus would remain the same questions एक तरह से आएंगे and फिर भी इन्होंने कर दिया है delay. Let's hope के बस अब ये delay से ज़्यादा और कुछ काम ना करें if you have got these 2 weeks extra so in 2 weeks ko aap productively spend karein by doing more questions more past papers learn from those past papers make sure that you are also maximizing your learning by actually going back to the questions that you get wrong un concepts ko dobara strengthen karein and the most important thing is ke apni health aur well being se zyada na kisi aur cheez ko prioritize na karein especially in the last few days before the exam make sure that you are sleeping well that you are eating well abhi I know that even the AKU test is around the corner wo retake dobara le rahe hain to ab again ye sab cheeze expected hain because of the country that we live in hum in challenges ko accept karna hi hai MBBS aake bhi bahut difficulty hai to I guess they're sort of trying to make us more mentally resilient but nevertheless just you know what you need to stay strong keep in touch with your family and टॉक्सिक इंटरेक्शंस में अपने आप को नहीं इन्वॉल्व करें प्लीज मेक श्योर दैट यूर अपनी पढ़ाई सबकी पढ़ाई अपनी अपनी होती है यू नो यू हैंग आउट विद फ्रेंड्स फॉर फन यस लेकिन एग्जाम सब खुद ही देते हैं कीप दैट इन माइंड एंड अदर देन दैट बेस्ट ऑफ लक एंड इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस फॉर एनी ऑफ अस डू ड्रॉप दोस क्वेश्चंस इन द व्हाट्सएप ग्रुप एंड वी विल ट्राई टू गेट बैक टू यू एज सून एज पॉसिबल एंड आई विश यू द वेरी बेस्ट एंड आई होप टू सी सम ऑफ यू एज माई जूनियर्स नेक्स्ट ईयर इन डाओ एंड इन अदर कॉलेजेस एज वेल तो हम आपको फिर उसके बाद भी गाइड करेंगे इंशाल्लाह ओके हिबा व्हाट वुड यू से आल्सो वी विल बी एड्रेसिंग द क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में जस्ट अ ब्रीफ सबका इंट्रोडक्शन आउट के बाद तो डू नॉट गो एनीवेयर हिबा व्हाट वुड यू से ओके सो बेसिकली मोस्ट बातें अक्सा और मरियम ने कर दी हैं लेकिन समथिंग आई वुड लाइक टू ऐड दैट मरियम काइंड ऑफ टॉक्ड अबाउट इज आप लोगों को अपने आप को ज़हनी तौर पे स्ट्रांग रखना है आप लोग आगे जिस फील्ड के अंदर जाना चाह रहे हैं दैट फील्ड इज़ नॉट वेरी ईजी
ठीक है ना, यू आर गोइंग टू एसेंशियली बी हेल्पिंग पीपल उनके आखिरी स्टेजेस के अंदर, उनके पता नहीं क्या क्या के अंदर, इन छोटे मोटे डिलेज से, इन आगे पीछे होने से प्लीज अपने आप को इतनी जल्दी वीक ना कर दें, बिकॉज आगे आप लोगों ने इंशाल्लाह बनना जाना है फर्स्ट ईयर MBBS में, एंड होपफुली हमने सेकेंड ईयर में, तो आप लोगों को अपने आप को जहनी तौर पर स्ट्रांग रखना पड़ेगा, क्योंकि आगे आप लोग इसको देख के कह रहे हैं कि दिस इज हार्ड, तो आगे इट इज गोइंग टू बी हार्डर, दिस इज अ फैक्ट, एंड इसको मैं शुगर कोट नहीं करना चाह रही कि नहीं, वो कहते नहीं MBBS में आ जाओ हलवा ही हलवा होगा, दैट इज नॉट द केस, ठीक है, आपको एक मुकाम मिलेगा, आपको सेटिस्फैक्शन मिलेगी, लेकिन उसके साथ साथ आपके ऊपर एक बर्डन भी होगा, उस बर्डन को बेयर करने के लिए अगर आप इस बर्डन को बेयर नहीं कर पा रहे तो इट इज नॉट राइट, ठीक है ना, तो हैव अ हेल्थी कोपिंग मैकेनिज्म, अपने आप के लिए टाइम निकाले, अपने आप को स्ट्रांग बनाए, एंड वंस अगेन फोकस ऑन योर हेल्थ, अगर आप अपने आप को जहनी तौर पे बर्न आउट करेंगे, मैं दिन में 24 या 25 घंटे पढ़ूंगा और फिर MD कार्ड के अंदर 201 नंबर लाऊंगा, मुझे आप अपनी मेंटल हेल्थ आखिर में दिखाना ना, तो आप लोगों का बुरा हाल हो रहा होगा, कॉन्वर्सेशन मेंटेन करनी चाहिए आप लोगों को अपने पेरेंट्स के साथ कि मुझे स्ट्रेस हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है, एंड वंस अगेन अल्लाह के साथ अपनी कनेक्शन स्ट्रांग करें, क्योंकि एक चीज़ है जो आप लोगों की तकदीर बदल सकती है और वो है दुआ, मेंटेन करें, कंसिस्टेंटली मेंटेन करें, एंड प्लीज डू नॉट लाइक इस सेशन की वजह से अपनी सेफ्टी हेल्थ कोई भी चीज कॉम्प्रोमाइज नहीं करनी आप लोगों ने, ठीक है, ओके दाऊद, व्हाट वुड यू से टू द MD कैट एस्पिरेंट्स? तो मैं सबसे पहले यही कहूंगा कि आपने रिलैक्स नहीं होना, ठीक है, क्योंकि अभी आपको 2 वीक्स एक्स्ट्रा मिल गए हैं, तो जिस पेस से आप जा रहे थे ना वो रुकने नहीं चाहिए, ठीक है, कल जो आपको टेंशन थी ना यार मेरा कोर्स कंप्लीट नहीं है, तो इन 2 वीक्स को आपने अवेल करना है, आप अगर स्लो हो जाएंगे तो फिर ये वेस्ट होंगे, ये 2 हफ्ते वापस नहीं आना आपके पास, ठीक है, दीज 2 वीक्स कैन डिसाइड योर फ्यूचर के इधर यू आर गोइंग टू अ मेडिकल कॉलेज और नॉट, ठीक है, तो ये 2 वीक्स एक दिन में 24 घंटे होते हैं, तो एक मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए 2 वीक्स बहुत ज्यादा होते हैं, ठीक है, जब आपको 1.5 मंथ की प्रेप मिल रही हो और उसमें 2 वीक्स एक्स्ट्रा मिल जाए तो बोनस है, और अगर आप उसको अवेल नहीं करते हो तो डेफिनेटली जहाँ पे 2 लाख लोग अपीयर हो रहे हैं तो आप अपने आप को रेस से पहले ही आउट कर लोगे, ठीक है, तो एक चीज़ तो ये, सेकेंडली आपने अपने आप को ना टॉक्सिक रिलेशन से, जिस तरह पहले हिबा ने भी बात की अपने आप को बचाना है, तो वो किस तरह बचाना है कि हम लोगों ने डिफरेंट व्हाट्सएप ग्रुप्स ज्वाइन किए होते हैं, ठीक है, उस पर कोई भी किसी भी एकेडमी का या कोई भी 3-4 लाइनों का MCQ स्टेटमेंट होता है वो सेंड कर देता है, आप देखते हो कि लोग उसका आंसर दे रहे होते हैं, आपको तो पता ही नहीं है, सब अपनी तरफ से आंसर दे रहे होते हैं, किसी का भी ठीक नहीं होता ऑनेस्टली, ठीक है, सब बता रहे होते हैं और आप फिजूल में कोई स्ट्रेस ले रहे होते हो कि यार ये लोग कितना मेरे साथ के कॉम्पिटिटर्स हैं, मेरे साथ इन्होंने अपीयर होना है टेस्ट में और कितने मुश्किल मुश्किल MCQ सॉल्व करें, लेकिन ऑनेस्टली स्पीकिंग वो MCQ टेस्ट में आते ही नहीं, ठीक है, लेकिन आप उस स्ट्रेस की वजह से ना आप कहते हो कि यार मेरी तैयारी अच्छी नहीं है, मैं सही नहीं पढ़ रहा, और आप अपनी जो स्टडी मेथोडोलॉजी होती है वो आप चेंज कर लेते हो, ठीक है, तो आप ये चीज़ आपने नहीं करनी, जिस तरह आप पढ़ रहे हो अल्लाह ताला ने हर इंसान को डिफरेंटली बनाया, ठीक है, अगर आपका दोस्त 3 घंटों में चीज़ कर रहा है तो उसे तो आपको 6 लगे, ठीक है, तो आपने 6 घंटों पे आपने फोकस करना है, ठीक है, मेरे साथ मेरे दोस्त जिन्होंने बहुत मेहनत की, शायद मुझसे भी ज़्यादा की, लेकिन कुछ MDCAT फेल कर गए, ठीक है, और कुछ आखिरी दिन स्ट्रेस की वजह से मतलब MCQs कुछ 3-4 आगे पीछे हो गए तो वो नहीं कर सके, ठीक है, लेकिन वो क्यों नहीं कर सके, उन्होंने मेहनत अपनी पूरी की, मेहनत के बाद उन्होंने अपना जो रिजल्ट होता है वो अल्लाह ताला पे छोड़ दिया, आज उनमें से कुछ ऑस्ट्रेलिया है कुछ किधर है, ठीक है, तो हर किसी का अल्लाह ताला ने लिखा, अपनी मेहनत पे फोकस करो, अगर MDCAT अच्छे मार्क्स आते हैं बुरे मार्क्स आते हैं कोई आपको जज नहीं करेगा, ठीक है, मेडिकल प्रोफेशन लास्ट प्रोफेशन नहीं है, ठीक है, और बिलीव में अगर आप जिस दिन मेडिकल कॉलेज में इंटर होंगे ना 2 दिन बाद आप भूल जाओगे कि आपने इतनी मेहनत की थी मेडिकल में आने के लिए, क्योंकि वो दुनिया ही अलग है, वो बहुत मुश्किल है, अगर अभी भी हम में से कुछ को दिया जाए चांस कि आप दोबारा मेडिकल कॉलेज में करने चाहोगे MBBS तो आप एक दफा जरूर सोचोगे कि यार, क्योंकि आपको पता है स्ट्रेस आगे कितना है, ठीक है, तो हमें लग रहा होता है कि MDCAT सब कुछ है तो नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, बाकी बेस्ट ऑफ लक, अल्लाह ताला के साथ कनेक्शन अपना स्ट्रॉन्ग करें, नमाज पढ़ें, MDCAT अच्छे मार्क्स आते हैं बुरे आते हैं, अपनी मेहनत पे फोकस करो और बस लीव द रिजल्ट ऑन अल्लाह अलमाइटी। ओके लास्ट वी हैव तलहा, लास्ट वी मार्क्स दे दें, उसके बाद क्वेश्चन एंड आंसर जल्दी से करते हैं एंड देन वी विल 25 तक हम फिर एंड करते हैं सेशन को। दाऊद ने तो बहुत कुछ बता दिया एंड द मेन थिंग इज के आपने अभी कंसिस्टेंसी मेंटेन रखनी है, क्योंकि अगर टेस्ट डिले हो जाता है तो बहुत स्टूडेंट वो खो देते हैं कि यार हमने इतनी तैयारी की है और हम दोबारा तैयारी करेंगे, बट इट इज अ चांस, यही आपके साथ टाइम है, अगर आप इस टाइम को यूटिलाइज करेंगे तो आप बाद में अगर आपका
ड्रीम लैब है MBBS, वो उसी में आप एंटर हो सकेंगे. एंड इट इज़ अ गुड चांस फॉर फ्रेशर्स, क्योंकि फ्रेशर्स बहुत ज़्यादा मैसेजेस भी कर रहे थे और वो बहुत ज़्यादा क्लेम कर रहे थे कि दे हैव अनकवर्ड देयर कोर्स. तो उनको टाइम मिल गया है, नाउ दे हैव गॉट द टाइम, तो जितना उनसे हो सकता है फर्स्ट ऑफ ऑल तो मेन क्वेश्चन इज के एवरीवन इज आस्किंग के अक्सा व्हाट वाज योर एफएससी स्कोर. एफएससी स्कोर वाज 1065. Okay, same is the question for क्योंकि अक्सर तो फ्रेशर थी ना, तो बाकी सारे कोविड वाले थे तो इसलिए वो पूछ रहे थे. Also, next question is ask your questions in the chat. मैं फिर जल्दी से उनको read out करके. Okay, so PMDC has deleted the notification. I don't think so. It's still past papers are helpful or practice questions. Past papers. I think everyone would recommend के past papers सबसे ज़्यादा helpful होते हैं compared to आपके जो rest of the practice questions होते हैं. Can you guide about past papers to do for Sindh? I think Mariam, this is for you to answer. Yeah, so for Sindh, what I would recommend is के आप yearly papers करें. मैंने पहले भी कहा था. And yearly papers जब आप करें तो start with the most recent one. अभी 2022 का जो MCAT है जो मैंने दिया था last year November में, तो स्टार्ट विद दैट. देन उसके बाद आप करें जो शुरू के पेपर्स हैं ना, बिल्कुल बाय शुरू आई मीन अर्ली 2000s, 2000 का पेपर, 2002, 2001, 2003, ये जो ईयर्स हैं कि मैंने ऑब्जर्व किया वेल आई वाज डूइंग क्वेश्चंस लास्ट ईयर के इन क्वेश्चंस का पैटर्न बहुत सिमिलर था टू लास्ट ईयर्स पैटर्न. इट्स इफ यू एक्चुअली ओपन दोस क्वेश्चंस यू विल सी व्हाट आई मीन. एंड सो द स्ट्रेटजी दैट आई वुड रिकमेंड इज के डू 2022 then do the early paper, 2000 ka koi paper kar lo, 2000 kar lo, 2003 kar lo, 2005 kar lo, phir uske baad do 2019, phir uske baad koi purana paper, then do 2018, then do a purana paper. Usse ye hoga ki aap alternate kar kar ke karenge na, to aapke dono style ke papers ek tarah se ho rahe honge, like the distribution would be very even. Aapko ye nahi hoga ki maine shuru se start kiya hai, maine backward start kiya hai, ya maine most recent to oldest kiya hai, ya oldest to most recent किया है. तो ये वाली चीज़ आपकी ज़रा ये confusion ज़रा नहीं होगा इसमें. You will have the benefit कि you are doing a balance of old papers and recent papers, because अब the pattern is such कि अब ना PMC है, जो Sindh का pattern था वो ही होगा. And इस दफ़ा DAO is not conducting the exam, it is JSMU that will be conducting the exam. And this is the first time that JSMU will be doing the MDCAT thing. इससे पहले हमेशा DAO नहीं किया है, मतलब ये this is a historical moment JSMU का paper लेना. So be prepared for all kinds of questions. And these papers, jo maine abhi kahe na, the old papers, these are available on the pre-med website as well. These have been uploaded. So you can practice them from there and you will have the added benefit of having the explanations alongside. Okay, I will skim through the most, jo kaafi easy se questions hai. Aadimi ka closing merit last year was, I think 93.2 tha na? अपनी बुक्स होनी चाहिए. प्रेप बुक्स आर रिविजन नोट्स, ठीक है. पहले आप अगर बुक्स वगैरह आपने पढ़ ली हैं, प्रॉपरली हो गए, तब आप रिविजन के लिए किप्स प्रेप बुक्स यूज कर सकते हो. बट ऑब्वियसली आप ये नहीं कह सकते कि आप अपनी किताबें छोड़ दो. और नेक्स्ट वी हैव अ क्वेश्चन, व्हाट इज प्रीमेड, तो वो बता दिया, दैट इज अ वेबसाइट फॉर एमसीक्यूस प्रैक्टिस वगैरह. मरियम, योर एफएससी स्कोर आपसे पूछा जा रहा है. राइट, सो आई स्कोर्ड 1012 आउट ऑफ 1100 आई थिंक. आई डोंट रिमेंबर द टोटल मार्क्स, मुझे अपनी परसेंटेज याद है, जो क्यूमुलेटिव परसेंटेज बनती है ना फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के मिला के, वो 92 थी. टोटल स्कोर क्या बन रहा है, I don't remember the exact figure. Percentage mujhe apni yaad hai, it is 92. Okay. Some PDFs, obviously, vocabulary ka bata dein. Vocabulary ka, personally, Daud, what would you say? Wo past papers wala hi hota hai. Vocabulary mostly luck-based hoti hai. Vocabulary mein aapka itna time nahi hota MD-CAD mein ki aap novels read karo ya aap unke puri jo tips ki hai, 3000 word ki aati hai, mere khayal se koi bhi nahi karta, theek hai.
तो वोकैबुलरी में होता है आपके जो जनरल जो आप यूज करते हो वर्ड्स वही होते हैं, बेसिक वर्ड्स होते हैं, इतने मुश्किल नहीं आते, ठीक है। तो आपको कोई जरूरत नहीं है डिफरेंट बुक्स में जाने की, बस पास्ट पेपर्स करें, ठीक है। अब 10 पास्ट पेपर भी करने उनके टोटल इंग्लिश के 20 एमसीक्यूज होते हैं, आप टोटल एक दिन में भी कर सकते हो पिछले 5 साल के पेपर्स। एक आप यूएचएस का कर लो, एक अपना फेडरल का कर लो, एक सिंध का कर लो, तो इंग्लिश तो सब में सेम ही है ना, ठीक है। आप हर हर किस्म से फेमिलियर हो जाते हो कि यार डिफिकल्टी लेवल के पिछले 5 सालों के जो मैंने 4-5 साल के किए उनमें कोई इस तरह डिफिकल्टी था कि बहुत ही कोई आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट आ जाए, बेसिक ही आते हैं। तो वोकैबुलरी में ये नहीं कहूँगा अपना टाइम वेस्ट करेंगे आप किसी भी बुक के एमसीक्यूज करने के लिए, तो बस प्रीमेड पे सब कुछ अवेलेबल है पास पेपर्स के, सिर्फ इंग्लिश के सेक्शन में जाएं पास पेपर में, सिर्फ 10 एमसीक्यूज कर लें, आपकी पंक्चुएशन भी हो जाएगी, वोकैबुलरी भी, सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट सब कवर हो जाएगा, तो बुक्स में जाने की जरूरत। ओके, सो पीपल हैव बीन आस्किंग के दाओ के क्वेश्चंस, दीस आर अपलोडेड 2000 तक, सो यू हैव अराउंड 19 पेपर्स और ऑब्वियसली 2022 के भी हैं, 2020 के भी, तो गाइस कैन गो थ्रू देम। 2020 का इसलिए लिया क्योंकि पीएमसी नेशनल हो गया था, तो नेशनल एमडी कैट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चंस आर फॉर पंजाब, शुड वी यूज फेडरल, द फेडरल इज द मेन बुक, आइडियली यू शुड यूज इट फॉर बायोलॉजी, फिजिक्स का इतना मैटर नहीं करता, ना केमिस्ट्री का इतना मैटर करता, बल्कि केमिस्ट्री पंजाब की ज्यादा बेहतर है इन माई ओपिनियन। व्हाट डू यू गाइस थिंक? मैं बेसिकली पंजाब Just go through the main points, जो side boxes होते हैं usually उनसे ज़्यादातर MCQs आ जाते होते हैं, तो सिर्फ main points या फिर कोई extra point जो आपकी book में miss हो गया federal में, तो आप वो पंजाब से include कर सकते हैं, कोई formula या फिर कोई unit बस। Okay, if we only do med angle review guides, so we don't really know about it. If it helps you, then sure, but we are not, we haven't used it personally. So okay, so the next question is, let me go through itne zyada questions hain sab, acha jo bhi questions hain dobara likhein because I cannot scroll upar. MCQ book for Sindh, I'm not sure. Mariam, did you use any MCQ book or did you? Acha, so for Sindh I mainly did the pre-med papers and jo acha last year tak kyunki hamare paas purane papers nahi the website mein, to I used Daograds, lekin Daograds ka masla tha ki explanations nahi thi, तो मुझे वो बहुत फील होता था, लेकिन अब प्रीमेट पे क्योंकि एक्सप्लेनेशंस के साथ है, तो यू विल हैव द बेनिफिट, एक्सप्लेनेशंस भी हैं, आंसर कीज भी सही होती हैं। सो दैट इज द थिंग विद प्रीमेट के आप क्वेश्चंस करते हो तो उसका आंसर आपको सीधा मिल जाता है, यू डोंट हैव टू लाइक सर्च फॉर एवरीथिंग दोबारा दोबारा उसकी एक्सप्लेनेशंस वगैरह, बिकॉज फॉर एवरीथिंग देयर इज एन एक्सप्लेनेशन। फॉर एग्जांपल लेट्स गो टू फॉर एग्जांपल एमसीक्यू 30, तो सो ऑब्वियसली आप उसको बोल सकते हो कि इन्होंने बताया हुआ है कि देर इज़ इतनी बड़ी एक्सप्लेनेशन, देर इज़ वो टॉपर्स ने लिखी हुई है, तो उन्हें बताया हुआ ऑप्शन ए क्यों करेक्ट है, बाकी क्यों नहीं करेक्ट, ठीक है। तो पर्सनली आई यूज प्रीमेड एज वेल। अच्छा, नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिविजन नोट्स, अक्सा एंड मरीम। अच्छा, इफ़ यू गाइज डिड नॉट नो, अक्सा ऑल्सो हैज़ रिविजन नोट्स, आई थिंक इट्स ऑन हर इंस्टाग्राम, तो अगर आपने वहां से लेने हैं तो यू कैन आस्क हर। आई विल शेयर द लिंक टू माय इंस्टाग्राम अकाउंट ऑन द व्हाट्सएप ग्रुप, तो आप वहां से देख सकते हैं। हाउ टू मेमोराइज किंगडम एनिमेलिया, द बेस्ट थिंग इज निमोनिक्स और फ्लोचार्ट्स। फ्लोचार्ट्स एक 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 देयर इज अ टेबल जो कि हर जगह रिवॉल्व अराउंड कर रहा होता है, वो टेबल भी हम शेयर कर देंगे आप लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप में। बेस्ट बुक फॉर पंजाब, पंजाब की अपनी बुक, which package should we buy, ideally something that you like, jisko aapko zarurat hai, but if you want a full sari cheeze pre-med ki, to that would be the full bundle. Another question is our ki will merit increase this year, to वैसे तो हर साल increase hota hai, but is saal it depends on Sazambu. What do you guys think? Nahi, FSC pe bhi depend karta hai, Sazambu pe nahi karta. Haan, ye bhi hai. Okay, so we'll have to end this session and baki questions we are going to address on WhatsApp groups and Instagram.
Thank you, everyone who have joined us, and we really loved your responses. We are going to share the study material, jo bhi hai, whether it's notes, pre-med ke guides, and flowcharts, and everything we are going to share on WhatsApp group. If any of your queries went unanswered, we have posted a story on our Instagram, which is on premed.pk. So you can share your queries over there, and we are going to answer them. Thank you. Okay, Allah Hafiz, everyone, or best of luck for MD CAT exam. Allah Hafiz, Umar. Allah Hafiz.